Sports Science Division at Sports Authority of India. Following the occasion of World Mental Health Day on 10th October 2021, Sports Authority of India today is organizing a seminar cum interaction event. Sangeeta Sareen, ready. Mental health. You're muted. Am I audible? Yeah, no. Thank you. So the topic of the day is mental health and elite sports bridging the gap to address the importance of mental health in sports ecosystem. Dr. Sangeeta, madam. The current sports industry has become very competitive and professional. So we all need to be mentally fit to excel in the highest performance. I am privileged to announce and welcome Ms. Divya Jain, who is a sports and a counseling psychologist from the Fortis Healthcare. She has done her psychology master's from Delhi University and has a vast experience of working in clinical psychology over a decade. She is also a board certified sports psychologist from the American Board of Sports Psychology. I welcome you, Ms. Divya Jain, and I hand over the platform to you to address the audience. Thank you. Thank you so much, Dr. Sangeeta, for that introduction. Good afternoon, everyone. Mera naam Divya hai. And aaj hum mental health ke baare mein baat karne wale hain. Main ek aapko presentation dikhaungi. Thodi der uske baare mein baat karenge. And then aapko jo bhi questions hain, wo aap pooch lijiyega taki ye session thoda sa interactive rahe. Hamesha se, bachpan se, aap ye dekhenge ki hum मार्क्स के बारे में बात करते हैं। मिस जैन, एक मिनट आप रुकेंगे, एक मिनट के लिए होल्ड करेंगे। हाँ, मैं सारे पार्टिसिपेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो अपने आप को म्यूट करके रखें, सो दैट मिस जैन है वो अपना जो सेशन है वो कंटिन्यू कर सकें, बिकॉज आप अगर नॉइज क्रिएट करेंगे तो मिस जैन सेशन को आगे प्रॉपरली नहीं ले पाएंगी, तो आप अपने आप को म्यूट करके रखें। ऑल पार्टिसिपेंट आर रिक्वेस्टेड टू म्यूट यूर सेल्फ इफ दे हैव एनी क्वेरी, देन दे कैन unmute yourself. Otherwise, ma'am, Ms. Jain will not able to conduct the session. So please maintain the decorum of the, the session. Thank you. Thank you, Gopal. Yes. So since we are children, हमें सिखाया जाता है marks important है. Sports में आते हैं तो medals important हो जाते हैं. हमारी life पूरी जो है वो graphs और statistics में और कौन first आ रहा है कौन second आ रहा है उसमें निकल जाती है. अभी भी देखेंगे ओलंपिक गेम्स भी हुई, मेडल्स को सेलिब्रेट किया जाता है एंड एथलीट्स के साथ आई मीन आई एम अमेज्ड आप जिस लेवल पे ऑपरेट करते हैं, मतलब इट फील्स लाइक इट्स अ मशीन, इट्स लाइक अ सुपर ह्यूमन, इट्स नॉट एक्चुअली अ रेगुलर ह्यूमन बीइंग हु इज डूइंग दिस. सो इफ यू लुक एट अ कार, राइट, हम उसकी गाड़ी को रेस के लिए तैयार कर रहे हैं, हम उसकी एरोडायनामिक्स वी लुक एट द नंबर ऑफ सीसी इट हैज, वी लुक एट द सर्विसिंग ऑफ द टायर्स, we look at, you know, checking the engine fuels, we look at the petrol, all of those things. We always look at all of those. But what about the driver? What about the person who's controlling that car? That is the person who decide karenge ki gaadi badhti hai aage ki nahi badhti, left jaati hai ya right jaati. To agar hamari body ek gaadi hai, to uska driver hamara mind hai. Aur us mind ke baare mein hum unfortunately zyada baat nahi karte. So इसलिए that's what we're going to be talking about today. So I'll just share my screen as well. And right. So जैसे कि आपको पता है हम बात करेंगे mental health को समझने की, क्या क्या symptoms होते हैं, आपको कैसे पता चलता है कि शायद आपको या आपके आसपास किसी को कोई mental health problem हो रही है, क्या signs है, उससे आपके sports पे और life पे overall क्या impact पड़ता है, अगर मदद मांगनी है तो कहाँ से कैसे मांगे, अपना ख्याल कैसे रखना है एंड हाउ टू लुक आफ्टर अदर पीपल ऑल्सो. सो मेंटल हेल्थ से पहले लेट्स जस्ट टॉक अबाउट हेल्थ फॉर अ मोमेंट. हेल्थ वी ऑल नो एथलीट्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन अगर देखें तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से हेल्थ इज अ स्टेट ऑफ फिजिकल, मेंटल एंड सोशल वेलबींग. हेल्थ डजंट मीन कि आपको कोई बीमारी नहीं है, राइट? और अगर देखा जाए
तो फिजिकल तो 1/3 हुआ, 2/3 तो इसका साइकोलॉजिकल हो गया, मेंटल एंड सोशल वेलबींग। तो सिर्फ बीमारी की बात नहीं है, पर अगर आप खुश नहीं है, अगर आपको कोई तनाव हो रहा है, टेंशन हो रही है, तो भी आपकी हेल्थ पे कॉम्प्रोमाइज हो रहा है। और अगर मेंटल हेल्थ की बात की जाए कि मेंटल हेल्थ होता क्या है, तो हम कुछ बीमारियों के बारे में सुनते हैं, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, OCD इस तरीके की, पर अगेन यहाँ पे हम सिर्फ बीमारियों के बारे में बात नहीं कर रहे, हम ओवरऑल मेंटल हेल्थ की बात कर रहे हैं, स्टेट ऑफ वेलबींग, जिसमें आप अपनी अबिलिटीज को फुलफिल कर सकते हैं, जो आपका फुल पोटेंशियल है उसको आप रीच कर सकते हैं, आपके जो डे टू डे स्ट्रेस होते हैं लाइफ के उनको हैंडल कर सकते हैं, अपना काम सही तरीके से कर सकते हैं, और अपना योगदान, अपना कॉन्ट्रीब्यूशन कम्युनिटी की ओर कर सकते हैं। सो रियली अगर हम देखेंगे तो मेंटल हेल्थ हमारी पूरी लाइफ को इनकम्पस करता है, वो सिर्फ एक भाग नहीं है उस लाइफ का। अब हमें कभी कभी लगता है कि मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम मुझे नहीं हो सकती, मेरे आसपास, मैं नहीं जानता, मैंने तो देखी नहीं है कभी, और हमें लगता है कि ये प्रॉब्लम्स आखिर इतनी रेयर नहीं है, है। पर अगर हम स्टेटिस्टिक्स देखें, 13% ग्लोबल पॉपुलेशन सफर्स फ्रॉम अ मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर, दैट मीन्स 1 out of every 7 पीपल इन द वर्ल्ड। और ये फर्क नहीं पड़ता आप कौन से देश से, ये फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या करते हैं, आपकी उम्र कितनी है, 13% 1 out of 7 पीपल को कोई ना कोई मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर होगा लाइफ में। और ये प्रॉब्लम्स एक्चुअली लाइफ में काफी जल्दी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि डेटा ये कहता है कि हर 5 में से 1 बच्चे या युवा को एक मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर होगा। और इसलिए इसके बारे में बात करना तो जरूरी है, क्योंकि ये ऐसी बात नहीं है जो दूसरों को इफेक्ट करती है, मेरी लाइफ से इसका कुछ लेना देना नहीं है। हम सबके आसपास कोई, हमारी फैमिली में, हमारे दोस्तों में, हमारी टीम में जरूर कोई ऐसा होगा जो इस तरीके की मानसिक बीमारी से स्ट्रगल कर रहा होगा, और अगर हम इसके बारे में थोड़ा और समझे, जानकारी लें, तो हम उनकी मदद कर सकते हैं। अब अगर स्पोर्ट्स में आए, तो हमें लगता है कि स्पोर्ट्स में तो हमें बहुत स्ट्रांग होना जरूरी होता है, हम एकदम टॉप एलीट लेवल पे होते हैं, लेकिन जैसे बाकी लोगों में, जनरल पॉपुलेशन में मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम्स होती हैं, वैसे ही स्पोर्ट्स में भी लोगों को, क्योंकि हम इंसान हैं, प्रॉब्लम्स उसी प्रकार से होती है। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमिटी ने जो डेटा निकाला था, उसके हिसाब से 33% एथलीट्स ने कुछ सिम्टम्स डिप्रेशन और एंग्जाइटी के रिपोर्ट किए हैं। 49% ओलंपिक लेवल एथलीट्स को नींद की प्रॉब्लम आती है, उनको पुअर स्लीपर्स बुला सकते हैं हम। तो इस तरीके का इम्पैक्ट सिर्फ जनरल पॉपुलेशन में नहीं, बल्कि एथलीट्स में भी आता है और हर प्रकार के लोगों में आता है। अब देखते हैं कि ये प्रॉब्लम्स तो हो रही हैं, पर हमें पता नहीं चलता है, तो कैसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हमें कोई मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम शायद हो रही है। सो अगेन, अगर कोई मेंटल हेल्थ, अगर हमारा मन ही ठीक नहीं होगा, तो आप ये देखेंगे कि हमारी लाइफ के हर पार्ट पे इफेक्ट करेगा। ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि हमारी मेंटल हेल्थ ठीक नहीं है और हम सारी चीजें सही तरह से कर पा रहे हैं। तो पहला चेंज आप बिहेवियर में देखेंगे, और ये आप अपने आसपास के लोगों में ज्यादा नोटिस कर पाएंगे। जो प्लेयर या कोच या सपोर्ट स्टाफ पहले लोगों के साथ मेस में खाना खाते थे, टाइम स्पेंड करते थे, फैमिली और फ्रेंड से, टीम मेंबर से दूर रहने लग जाते हैं, फाइट्स, झगड़े, गुस्सा बढ़ जाता है, जिन चीजों का पहले मजा आता था उन चीजों में मजा आना बंद हो जाता है। सब्सटेंसेस यानी मतलब स्पोर्ट्स में तो खैर हम आशा करते हैं कि कम ही होगा, कि आप लोग इन सब चीजों के बारे में जानते हैं, बट जनरल पॉपुलेशन में अगर देखें तो सब्सटेंसेस, सिगरेट पीना, अल्कोहल पीना, दूसरे तरीके, कॉफी ज्यादा बढ़ा देना, दूसरे तरीके के ड्रग्स बढ़ जाते हैं अगर हमें मानसिक रूप से कोई प्रॉब्लम हो रही है। और अपियरेंस में बदलाव आने लगता है कि बिना नहाए चले गए, जो कपड़ों का ज्यादा ख्याल रखते थे वो अब इतना ध्यान नहीं देते कि वो किस तरीके से लग रहे हैं, नाखून नहीं काटे हुए हैं, बाल नहीं बनाए हुए हैं, तो इस तरीके से आपको शायद कुछ उनकी अपियरेंस में भी चेंज दिखाई देगा। इमोशनल चेंजेस की बात करें तो उदासी हो सकता है कि रोने लग जाए, लेकिन सिर्फ मेंटल हेल्थ का प्रॉब्लम ये नहीं है कि सिर्फ उदासी होगी, राइट, गुस्सा, चिड़चिड़ापन भी हो सकता है, मूड स्विंग्स हो सकते हैं, बहुत जल्दी रिएक्ट कर रहे हैं, बहुत खुश हो गए, बहुत उदास हो गए, बहुत खुश हो गए, बहुत उदास हो गए, नर्वसनेस, एंग्जाइटी रह सकती है, कॉन्फिडेंस कम हो जाता है, जो कि स्पोर्ट्स की परफॉर्मेंस पे हमारा बहुत इफेक्ट लाता है, और क्रिटिसिज्म, जो फीडबैक लोग हमें देते हैं उसको हम बर्दाश्त नहीं कर पाते। तो अगर
हमारे कोच कोई कुछ कह रहा है, कोई पेरेंट्स फैमिली कोई कुछ कह रही है, तो हम उसको बहुत नेगेटिवली लेने लग जाते हैं, हम गुस्सा हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। फिजिकली बॉडी में भी इफेक्ट आता है क्योंकि माइंड और बॉडी का लिंक बहुत क्लोज है। आपने ये देखा होगा कि जब आपको टेंशन होती है तो आपके पेट में अजीब सा लगने लग जाता है, राइट? कभी कभी बाथरूम ज्यादा जाने का मन कर जाता है, सर में दर्द होने लग जाता है, राइट? तो ये दिखाता है कि कैसे हमारा मूड, हमारा मन हमारी बॉडी को भी कितनी स्ट्रांगली इफेक्ट करता है। तो अगर मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम होगी, गुड मॉर्निंग, तो आपको फटीग थकावट ज्यादा होगी, खाने में चेंज आएगा, भूख नहीं लगेगी या बहुत ज्यादा भूख लगेगी, तो आप वेट में चेंजेस भी नोटिस कर सकते हैं कि किसी में बहुत सडन वेट गेन हो रहा है, वेट लूज हो रहा है, हो सकता है मेंटल हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम है। स्लीप पैटर्न में चेंज आएगा, या तो बहुत ज्यादा सोएंगे या बहुत कम सोएंगे, दोनों में प्रॉब्लम है, या नींद नहीं आ रही है, लेटे हुए हैं, माइंड चलता जा रहा है, या बीच बीच में रात को बार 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 उठते जा रहे हैं, बहुत जल्दी उठ जा रहे हैं, और फ्रीक्वेंट एक्स, पेन्स, फिजिकल इलनेसेस। ज्यादा स्ट्रेस होगा तो आपको पेट में दर्द होगा, बैक में दर्द होगा, शोल्डर में दर्द होगा, हेडेक्स होंगे। फिजिकल इलनेसेस यानी कि खांसी, जुकाम, इस तरीके की बीमारियां भी होती हैं, क्योंकि हमारा मेंटल हेल्थ हमारे इम्यून सिस्टम पे एक्ट करता है। तो अगर कॉन्स्टेंट स्ट्रेस रहेगा तो हमारी बॉडी इतना थक जाती है कि जो डिजीज से फाइट करने का हमारा इम्यून सिस्टम होता है वो एक्चुअली प्रोलॉन्ग स्ट्रेस के कारण कम हो जाता है। परफॉर्मेंस में भी चेंजेस आते हैं, और इसके बारे में हम स्पोर्ट्स रिलेटेड और बाद में बात करेंगे, पर एब्सेंटीज्म, बच्चा स्कूल जाना कम कर देता है, बंक करना ज्यादा स्टार्ट कर देता है, लोग जो काम पे जाते हैं वो काम पे नहीं जाते, जाते हैं तो लेट जाते हैं, इतना ध्यान नहीं देते। प्रोडक्टिविटी यानी कि आप एक घंटे में कितना काम अचीव कर पा रहे हैं, पहले मान लो आप 5 पेज पढ़ पाते थे, अब 2 ही पेज पढ़ पाते, राइट? तो प्रोडक्टिविटी कम हो गई। डेडलाइन कोई है, कुछ मीट करना है आपको, कोई टास्क कंप्लीट करना है आपको, कोई होमवर्क करना है, तो उसकी डेडलाइन आप मीट नहीं कर पाए। छोटे छोटे डिसीजंस बनाने में आपको डाउट होने लगता है, ये वाली शर्ट पहनूं या ये वाली शर्ट पहनूं, खाने में ये खाऊं या ये खाऊं, टीवी पे ये देखूं या ये देखूं, तो छोटी सी छोटी डिसीजंस भी हमें प्रॉब्लम करने लगती है। कई बार हम ज्यादा रिस्क लेने लग जाते हैं, ये नहीं सोचते कि कॉन्सिक्वेंस क्या होगा, तो बाइक ज्यादा तेज चला रहे हैं, ज्यादा पैसे खर्च कर रहे हैं, इस प्रकार से चीजें, हमारा कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाता है और हमारी मिस्टेक्स पढ़नी स्टार्ट हो जाती है। तो अगेन ये आपको लिखने में भी नोटिस होगा, ये आपको स्पोर्ट्स में आपकी मिस्टेक्स इंक्रीज हो जाएंगी, हर जगह मिस्टेक्स इंक्रीज हो जाती है। तो इसलिए आप ये देखेंगे कि मेंटल हेल्थ का इम्पैक्ट पूरी लाइफ पे हो रहा है, सिर्फ एक पार्ट पे नहीं हो रहा है, राइट? आपकी गेम पे इफेक्ट होगा, आपकी रिलेशनशिप्स पे इफेक्ट होगा, आपकी हेल्थ पे इफेक्ट होगा। तो अब बहुत जल्दी से कुछ कॉमन बीमारियां मैं आपको हल्का सा बता देती हूँ। डिप्रेशन के बारे में सबने सुना होगा, राइट? डिप्रेशन दुनिया की सबसे कॉमन बीमारी है, करीब 30 करोड़ लोगों को दुनिया भर में डिप्रेशन होता है। और डिप्रेशन का मतलब उदासी नहीं है कि आप मैच हार गए, आप उदास हो गए, आपका कोई रिलेशनशिप, दोस्ती टूट गई और आप उदास हो गए, आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, आप उदास हो गए, नहीं। डिप्रेशन का मतलब कॉन्स्टेंट उदासी, कम से कम 2 हफ्तों के लिए, किसी भी चीज में जिसमें पहले मन लगता था मन नहीं लग रहा, कॉन्फिडेंस कम हो जाता है, गिल्टी फील होना स्टार्ट हो जाता है, बहुत थकावट होती है, शरीर एकदम भारी भारी लगने लग जाता है, किसी काम पे ध्यान नहीं दिया जाता, कॉन्सेंट्रेट नहीं किया जाता, सही तरह से डिसीशन नहीं बना पाते, कभी कभी लगता है कि लाइफ जीने का ही क्या पॉइंट है, राइट? तो इतना सिवियर इंटेंस हो जाता है तब हम उसको एक बीमारी बोलते हैं। एंग्जाइटी के बारे में आपने सुना होगा, थोड़ी बहुत एंग्जाइटी सब में होती है, लेकिन जब वो एंग्जाइटी इतनी हद तक बढ़ जाए कि हमारी डे टू डे लाइफ में परेशान करने लगे, तो एंग्जाइटी क्या होता है, शरीर में फील होती है, दिल की धड़कन बढ़ गई, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, मसल्स एकदम टेंशन में हो गए, पेट अजीब सा लग रहा है, पसीना आ रहा है, हाथ कांप रहे हैं, शरीर में ये होता है। माइंड में क्या होता है, चिंता, कुछ बुरा तो नहीं हो जाएगा, कुछ बुरा तो नहीं हो जाएगा, ये तो नहीं हो जाएगा, वो तो नहीं हो जाएगा, इस तरीके से वो चलता रहता है। एंग्जाइटी अलग अलग टाइप की होती है, कुछ लोग को एकदम थोड़ी बहुत चलती रहती है, कुछ लोग को एकदम हाई एंग्जाइटी होती है, जैसे लगता है कि मानो कुछ बॉडी में प्रॉब्लम है, हार्ट अटैक तो नहीं हो रहा, ये तो नहीं हो रहा। कुछ लोगों को सोशल सिचुएशन में सिर्फ एंग्जाइटी होती है, कुछ लोग को मान लो सिर्फ एयरप्लेन्स में जाने से या हाइट्स में एंग्जाइटी होती है, तो ये अलग अलग तरीके से हो सकती है।
ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, हम कुछ टीवी शोज में ओसीडी के बारे में सुनते हैं, जहाँ पे एक ही विचार बार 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 आपके मन में आता जाता है, आप उसको निकालना भी चाहते हैं तो भी नहीं निकाल पाते, और आप कुछ काम जो है वो रिपीटेडली करने लग जाते हैं, बार बार अपने हाथ धो रहे हैं, एक ही स्विच को बार बार ऑन ऑफ कर रहे हैं, एक ही फ्रेज बार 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 रिपीट कर रहे हैं, चार बार करना पड़ता है, छह बार करना पड़ता है, नहीं तो बहुत घबराहट होती है। पोस्ट ट्रोमैटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर होता है, जो कि कभी कभी प्लेयर्स को सिवियर लाइफ थ्रेटनिंग इंजरी के बाद हो सकता है, राइट, जहाँ पे आपको उस सिचुएशन में दोबारा जाने में बहुत ज्यादा डर लगता है, उसी चीज के आपको सपने आते हैं, आपको दोबारा उस सिचुएशन में जाओ तो उतनी ही घबराहट होने लग जाती है, कॉन्स्टेंट टेंशन प्रेशर रहता है। ईटिंग डिसऑर्डर्स एक और कैटेगरी है, ईटिंग डिसऑर्डर्स, और हमने ये देखा है कि स्पोर्ट्स में भी, क्योंकि फिजिकल डिमांड्स कुछ काफी स्ट्रांग रहती हैं, तो ईटिंग डिसऑर्डर्स भी काफी कॉमन हो जाते हैं, या डिसऑर्डर्ड ईटिंग, मतलब कि आप अपनी बॉडी इमेज को लेके, आपकी बॉडी कैसी लग रही है उस पर इतना ज्यादा ध्यान देते हैं कि आप अपने खाने को बहुत ज्यादा कंट्रोल करने लग जाते हैं, और इससे आपकी बॉडी में एनर्जी डेफिशिएंसी आ जाती है, इससे आपकी हेल्थ को इफेक्ट लगने लगता है, लेकिन आपको फिर भी लगता है कि आप ओवरवेट हैं, बाकी लोग कह भी रहे हैं कि नहीं आपका वेट बिल्कुल ठीक है, बॉडी शेप ठीक है, सूट करता है गेम के लिए, बाकी चीजों के लिए, लेकिन फिर भी आपको उस चीज की टेंशन लगी रहती है और आप अपने खाने को उस तरीके से बहुत कंट्रोल करने लग जाते हैं। तो ये थी कुछ कॉमन बीमारियां, ऐसी और प्रकार की और भी हैं, अगर आपको सेशन के बाद कोई सवाल हो इन चीजों के बारे में तो आप इसे पूछ लीजिएगा, कुछ और डिटेल में हम आपको शेयर भी करेंगे। अब ये जानना जरूरी है कि ये प्रॉब्लम्स होती क्यों, राइट, क्योंकि बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि इस तरीके से जब सब कुछ ठीक चल रहा है, लाइफ में कोई स्ट्रेस भी नहीं था, एकदम से ऐसा कैसे हो गया, किसी को क्यों हो गया। सो मेंटल हेल्थ को समझे तो एक है बायोलॉजिकल एलिमेंट, राइट, बायोलॉजी यानी कि फिजिकल पार्ट मेंटल हेल्थ में रोल प्ले करता है, तो कुछ केमिकल्स, मान लीजिए आपका विटामिन डी लेवल कम हो गया, मान लीजिए आपका थायराइड कम हो गया, इन चीजों से भी उदासी जैसी चीजें आ सकती हैं, और हमारे ब्रेन में बॉडी में कुछ केमिकल्स न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं जैसे सेरोटोनिन, जब उनका लेवल कम हो जाता है तो हमें इस तरीके के विचार आने लगते हैं, और ये हमें समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि इसका मतलब ये है कि मेंटल हेल्थ, मेंटल इलनेस एकदम एक फिजिकल इलनेस की तरह है, ये किसी की गलती की वजह से नहीं होता, ये बस शरीर में कुछ लेवल्स जैसे किसी और केमिकल के कम हो जाते हैं या ज्यादा हो जाते हैं, वैसे ही जो केमिकल्स हमारे मन को इफेक्ट करते हैं उनमें भी चेंज आता है। तो मेंटल इलनेस और फिजिकल इलनेस को हमें सेम तरीके से समझना है, उसके ऊपर साइकोलॉजिकल फैक्टर्स काम करते हैं, हमारे सोचने का तरीका कैसा है, हमारे हम इमोशंस को कैसे समझते हैं, कैसे एक्सप्रेस करते हैं, अपने स्ट्रेस को कैसे मैनेज करते हैं, जीवन के बारे में क्या सोचते हैं, क्या क्या हमने सीखा है, फेलियर सक्सेस किस तरीके से हैंडल करते हैं, थॉट प्रोसेस कैसा होता है, पॉजिटिव पे फोकस करते हैं या नेगेटिव पे फोकस करते हैं, उन चीजों से इसका। May I just interrupt for a moment? Yes. Actually, there are a lot of people who are not understanding the entire Hindi version. So if you could just okay. have a mix of mix it up. Okay. Yeah. All right. Sure. So psychological means our thought process, emotions, feelings, stress, how we cope with it, कैसे उसको manage करते हैं. And the third part becomes social, which means हमारा environment कैसा है, हमारे the people around us वो कैसे मैनेज कर रहे हैं, क्या क्या स्ट्रेसेस हैं, जैसे यू वुड हैव ऑल सीन कि कोविड पैंडेमिक के टाइम पे सडनली मेंटल हेल्थ के बारे में वी स्टार्टेड टॉकिंग अ लॉट मोर बिकॉज सोशल एनवायरनमेंट बिकेम लाइक दैट कि हम लोगों को स्ट्रेस ज्यादा होने लग गया। सो मेंटल हेल्थ अगेन इज इम्पैक्टेड बाय ऑल थ्री थिंग्स, कोई भी एक चीज अकेले में इम्पैक्ट नहीं करती, दैट्स वाई इवन फॉर ट्रीटमेंट ज्यादातर we will look at the counseling part, which is changing our thought process. We'll change the social environment हमारे आसपास जो है, ताकि हमारा जो lifestyle जो है, social support कैसे बदले, and कुछ cases में medicines की भी जरूरत होती है, जिससे the biological जो chemicals कम हो गए थे, उनको we are able to bring them back into how it was before. So again, this slide is important only because you need to understand that physical health, mental health,
are both just the same. There is a strong component of all, and किसी की गलती नहीं है. It's no one's fault if you are struggling with a mental health problem. 10th October, World Mental Health Day. इस साल की theme was mental health in an unequal world. Unequal is important here because जैसे we saw कि pandemic में different लोगों को different impacts हुए. Athletes were affected differently. Senior citizens, old people को different impact था. Children पे different impact आया था. Working people पे different impact आया था. So इस तरीके की unequalness है. Sports में भी देखेंगे. Within sports also there are unequalness, right? Some trainings opened earlier. Outdoor sports, track field opened earlier. Swimming pools opened later. Combat sports, indoor sports. So एक inequality exists. And just like हर एक ग्रुप का अलग अलग मेंटल हेल्थ चैलेंजेस होते हैं. डॉक्टर्स के अलग चैलेंजेस होंगे, सीनियर सिटीजन्स के अलग होंगे, पेरेंट्स के अलग होंगे, बच्चों के अलग होंगे. सिमिलरली एथलीट्स के भी कुछ चैलेंजेस होते हैं जो डिफरेंट होते हैं, और उन चीजों को हमें समझना एंड अप्रिशिएट करना इज इम्पॉर्टेंट. सो व्हाट आर सम ऑफ द चैलेंजेस जो एथलीट की लाइफ में फेस होते हैं? आप सबको तो यू वुड नो ऑल ऑफ दिस, बट जस्ट टू समराइज इट एंड सो दैट वी कैन एक्नॉलेज कि ये चीजें प्रॉब्लम ला सकती हैं. फैमिली से यू स्पेंड अ लॉट ऑफ टाइम अवे. आई थिंक 10, 12, 14 इयर्स की एज से यू ऑल मूव अवे फ्रॉम योर फैमिलीज टू ट्रेन वेरी ऑफन. ट्रैवल शेड्यूल्स आर वेरी वेरी हेक्टिक. लिविंग आउट ऑफ अ सूटकेस, जेट लैग, कॉन्स्टेंट ट्रेनिंग, कॉन्स्टेंट कॉम्पिटिशंस, प्रेशर. आई थिंक व्हेन आई थिंक ऑफ स्पोर्ट्स, आई थिंक ऑफ एथलीट्स, आई थिंक प्रेशर. There is so much pressure to perform, so much pressure of expectations from people. Failure and success both are very sudden. Aap train karte hain for years and phir there's one competition and there's just that 1-2 minutes in which you need to perform, and usse aapki life ka trajectory decide hota hai ki kis tarike se jata hai. Success bhi bahut sudden hai, failure bhi bahut sudden hai. Expectations. You know, medal milta hai toh the country is so happy, or medal nahi milta hai toh suddenly everyone is, you know, they'll make you feel down. Family pressures, coach ka pressure, expectation, so much from so many people who are all fans, who all care, but the expectations are still there. Media attention, again, can be very, very positive, gives us a lot of voice to speak, gives a lot of fame at the same time. When things are not going bad, so trolling bhi ho jati hai. That negativity also comes in, and constantly, if we've not done well, that same thing keeps coming back. Replays aate hain social media mein, news mein. So we're not able to move away from that. Future is uncertain. Financial concerns, of course, are there. They're there for everyone. Physical demands of the sport are very, very strong. Relationship conflicts. Fights with team members, fights with coaches, again, happens to all of us, can happen to athletes as well. Injuries are something which cause a lot of stress to us, has a very strong psychological component, and retirement. And when I think ki, you know, athletes to 25-30 ki age pe pehla career apna retire kar chuke hote hain aur fir dusra career choose kar rahe hote hain. And here if I think how I was when I was 23, 24 years old, it was so scary. मतलब मेरे को तो अकेले travel करने से डर लगता था उस time पे. I couldn't manage anything. I couldn't cook a single meal. I didn't know what to do. And to think that you've already reached your peak, you've already made the country, your family proud, and now you have to start all over again. It brings about its stresses also. थोड़ा सा challenge रहता है. So what is the way forward? क्या क्या कर सकते हैं हम? सबसे पहले हमें आइडेंटिफाई करना जरूरी है कि जो चीज हो रही है, इज दैट बाय एनी चांस बिकॉज ऑफ अ मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम? बिकॉज अदरवाइज वी जस्ट से दिस पर्सन इज लेजी, मन नहीं है, मोटिवेशन नहीं है, मेहनत नहीं कर रहा है. बट वी नीड टू सी. सो अपने आसपास में एथलेटिक्स स्पोर्ट्स में आप देखेंगे कि अगर कोई बहुत सैड है या ज्यादा इरिटेट हो रहा है, जो पहले लोगों के साथ टाइम स्पेंड करते थे, मेस में साथ में खाते थे, ट्रेनिंग में, ट्रेनिंग के बाद साथ में बैठ के मूवी देख रहे हैं, चाय पी रहे हैं साथ में, अब नहीं कर रहे. अपने आप का ध्यान नहीं रख रहे. अगेन क्लोथ्स, ड्रेसिंग सेंस में चेंज आएगा.
ईटिंग में स्लीपिंग में चेंजेस नोटिस करेंगे. डार्क सर्कल्स शायद आने लगे, टायर्ड लग रहे हैं वो. गेटिंग इन टू मोर फाइट्स, फिजिकल फाइट्स और वर्बल फाइट्स. ट्रेनिंग पे इसका अफेक्ट होता है. अवॉइडिंग ट्रेनिंग, कमिंग लेट फॉर ट्रेनिंग, नॉट वॉन्टिंग टू ट्रेन एज मच, मेकिंग एक्सक्यूजेस. द अदर वे कैन ऑल्सो हैपन, ओवर ट्रेनिंग, विच इज जब कोच जितना कह रहे हैं उससे आप कहीं ज्यादा ट्रेन कर रहे हैं, खुद से ट्रेन कर रहे हैं. अगेन नॉट वेरी हेल्दी, क्योंकि इससे इंजरी के चांसेस बढ़ जाते हैं. कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा, सेल्फ डाउट आएगा. नाउ व्हाट हैपेंस व्हेन सेल्फ डाउट कम्स इन, जो आप स्पोर्ट्स में ऑटोमेटिक मूव कर रहे हैं, आपको पता है एग्जैक्टली आपका हाथ हाउ इट शुड मूव, व्हाट डायरेक्शन, राइट? बट नाउ यू आर डाउटिंग योर सेल्फ, यू डोंट हैव दैट कॉन्फिडेंस. तो शटल कॉक इस साइड मारू या शटल कॉक इस साइड मारू, कंफ्यूज हो जाते हैं, मिस्टेक करके बीच में मार देते हैं या मिस कर देते हैं. सो जिस फील्ड में डिसीजन मेकिंग, रिएक्शन टाइम इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वहां पे जब सेल्फ डाउट होता है तो परफॉर्मेंस पे बहुत ज्यादा हिट होता है. आपका फोकस नहीं रहेगा बिकॉज आप कहीं और हैं, राइट? आपकी बॉडी प्रेजेंट में है बट योर माइंड इज नॉट देयर एट दैट टाइम. सो यू स्टार्ट मेकिंग मोर मिस्टेक्स, यू विल मिस सिंपल शॉट्स, यू विल हैव अनफोर्स्ड एरर्स. सो यू पुट दिस टुगेदर एंड देयर विल बी अ ड्रॉप इन परफॉर्मेंस. सो इफ यू वर डूइंग वेरी वेल एंड नाउ यू आर नॉट डूइंग एज वेल, लुक एट योर ट्रेनिंग, लुक एट योर टेक्निक, बट ऑल्सो look at your mind and see if everything is okay. Mental health problems also increase because of, again, focus is lost, stress is more, injury chances increase. If you have mental health problem, your muscles are also going to be feeling very tight, you're not going to be focused, tired, maybe not eating, sleeping well. It has a possibility ki injury bhi badh sakti hai ya aap again zyada bimar padne lag sakte hain. Second step is to talk. अब हमें डाउट्स होते हैं, किससे बात करूं, विल दे केयर, हाउ विल पीपल ट्रीट मी, विल दे टॉक टू मी डिफरेंटली. नो, स्टिग्मा इज द बिगेस्ट रीजन, लोग क्या कहेंगे इज द बिगेस्ट रीजन दैट अगर वी आर स्ट्रगलिंग हम हेल्प नहीं मांगते. लेकिन फैक्ट ये है दैट वी ऑल एक्सपीरियंस इमोशनल डिस्ट्रेस, परेशानी, टेंशन, सब चीजों को. तो इफ यू आर स्ट्रेस्ड, आप बात करिए, किसी से भी बात करिए, अपनी फैमिली से बात करिए, फ्रेंड्स, टीम मेंबर्स, कोच, सपोर्ट स्टाफ, डॉक्टर, आपके साई सेंटर्स में साइकोलॉजिस्ट भी होंगे, उनसे बात करिए. कुछ हेल्पलाइंस अवेलेबल होती हैं, आप उन पे भी रीच आउट कर सकते हैं. लेकिन ये याद रखिएगा कि बात करना इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टेप. और ये कुछ लोग हैं जिन्होंने बात करी है, वेरी वेरी फेमस रोल मॉडल्स जिन्होंने हम सबकी लाइफ पे इन्फ्लुएंस किया है. अभिनव बिंद्रा, माइकल फेल्प्स, इस साल में ही सिमोन बायल्स, नेओमी ओसाका, इन सब ने अपने मेंटल हेल्थ चैलेंजेस के बारे में बात करी है. एंड नो वन हैज जज देम बैडली, नो वन हैज सेड कि आप वीक हो, आप कमजोर हो, नॉट एट ऑल. दे आर प्राउड ऑफ इट एंड दे हैव मेड सच एन इम्पैक्ट. एंड बिकॉज दीज पीपल हैव स्पोकन अबाउट इट, इसलिए आज हम आज इस तरीके का सेशन भी रख पा रहे हैं. क्योंकि it's okay to talk, it's okay to have these problems. If Olympic gold medalists, if the highest paid female athletes in the world can have a mental health problem, then anyone can have a mental health problem. So just a few, as we move towards wrapping it up, a few, let's say koi aapke paas aata hai and says I feel very anxious before my matches, yeah, let's say aap hi khud bolte hain I feel very anxious before my matches, right? एंग्जाइटी बिफोर मैचेस इज नॉर्मल, हम सबको होती है. मुझे इस वर्कशॉप से पहले एंग्जाइटी हो रही थी, स्टमक फीलिंग फनी, हार्ट रेट इंक्रीजिंग, ऑल ऑफ दोस थिंग्स, नॉर्मल, इट्स नेचुरल. एंड एंग्जाइटी बिफोर मैचेस इज नॉट अ बैड थिंग, समटाइम्स इट एक्चुअली एनर्जाइजेस अस मोर, इट मेक्स अस इवन मोर एक्टिव. वाई इज आर हार्ट रेट इंक्रीजिंग, सो दैट मोर ब्लड रीचेज आर हैंड्स. वाई इज आर ब्रीदिंग चेंजिंग, मोर ऑक्सीजन इज रीचिंग. प्यूपल्स, आंखें बड़ी हो जाती है, मोर लाइट कम्स इन. मसल्स बिकम टाइटर, सो दैट वी आर एबल टू रन फास्टर, फाइट फास्टर. Right? But if you're feeling anxious all the time and if it's affecting your performance, talk to someone about it and try and get some help for it. I lost the match, I feel like giving up, something that all of you would have felt at some point in your life, right? Match haar gaye, khelne ka man nahi karta. Isme kya yaad rakhna hai, haar jeet itni important nahi hoti hai, effort zyada important hota hai. To ye dekho ki is match se seekha kya, what got better. Look at why you lost, look at what you need to do. But also remember, highs and lows are a part of life, right? Ek galti aap ek bar kare, theek hai. Same galti baar baar nahi kar rahi, har bar different galti kare, to better rahega. Successes pe zyada focus kare,
वीकनेसेस पे कम फोकस करें एंड कीप गोइंग मूव ऑन मेक अ न्यू गोल स्टार्ट वर्किंग टुवर्ड्स इट आई हैड एन इंजरी एंड आई डोंट नो हाउ आई विल बी एबल टू स्टार्ट प्लेइंग अगेन इंजरीज का साइकोलॉजी से बहुत क्लोज रोल है प्रिवेंशन में भी ट्रीटमेंट में भी रिहैबिलिटेशन में भी सो यस व्हेन यू हैड एन इंजरी व्हाट यू नीड टू डू इज मेक श्योर दैट ऑफकोर्स ट्रेनिंग प्रोटोकॉल्स फॉलो करें ओवर ट्रेनिंग ना करें अंडर ट्रेनिंग ना करें बट ऑल्सो यू नीड टू मेक श्योर कि आप अपने आप को किसी ना किसी दूसरी चीज में इंगेज रखें आपको कुछ और एक्टिविटी करने का शौक है पेंटिंग स्केचिंग यू लाइक वॉचिंग समथिंग यू लाइक टू रीड और स्टडी समथिंग फोकस योर एनर्जी into those things again. Gradually, once you start playing, make small, small goals. You don't have to reach 100% today. Start 10%, start 20%. Focus on what all you can control. And yes, if you are feeling anxious about doing that same movement again, there are techniques you can use. You can use imagery visualization to imagine yourself doing that again. You can use relaxation techniques. Break up the entire activity into small, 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 small parts. And look at just one part so that you build more confidence. I don't feel like meeting anybody. Training pe jaane ka man nahi kar raha hai. I just want to stay alone. Akela rehna chahta hu apne room mein. Agar ye ho raha hai, to kisi se apni feelings ke baare mein baat kar rahi hai. Koi cheez hai jo aapko pareshan kar rahi hai. Something been bothering you. You know, it could be family mein something is going on. Friends mein something is going on. Something you're worried about. So please just talk more at length. And if you need... Talk to your doctor about this. And yes, you've seen ki mind ka role to comes into performance also. So a lot of when we actually win or lose depends on not so much our training, but how our mind is feeling at that time, how we're able to control our attention, what we say to ourselves, apni energy level ko kaise control karte hain, excitement ko kaise control karte hain, focus kaise karte hain. Most of all, hum akele nahi hai. Remember that you are not alone. There are people around you who are your pillars of strength, your family and friends, your coach, your team members, your support staff, your admin staff, managers, your physiotherapists, nutritionists, massage therapists, psychologists, entire medical team, doctors. Everyone is there. Remember that you are not alone. Help mange, help milegi. For everyone around, अगर आप देखते हैं कोई स्ट्रगल कर रहा है इमोशंस को इम्पोर्टेंस दीजिए राइट हम इंसान हैं हम मशीन नहीं है फीलिंग्स मैटर करती हैं फीलिंग्स के बारे में बात करिए उदास फील कर रही है तो बोलिए रोने का मन कर रहा है तो रोइए एक्सेप्ट करिए कि लोगों के अलग अलग एक्सपीरियंसेस होते हैं सपोर्ट करिए अगेन जब डाउट है तो ये सोचिए कि अगर इस इंसान को कोई फिजिकल बीमारी होती तो आप कैसे रिस्पॉन्ड करते और सेम तरीके से आपको मानसिक बीमारी मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम के लिए भी सेम तरीके से करना है गाइडेंस दीजिए मेंटरिंग दीजिए इट्स नॉट आर जॉब टू जस्ट अगेन मेक मशीन्स दैट परफॉर्म वेल एज पीपल गिव देम गाइडेंस लाइफ को कैसे जीना है वैल्यू कैसे करना है अपना कंपैशन दिखाइए और जहां तक हो सके रिसोर्सेज शेयर करिए कि अगर कोई परेशान है तो वो हेल्प के लिए कहाँ जा सकते हैं और उनसे पूछिए कि क्या तुमने मांगी हेल्प अपने खुद के एक्सपीरियंसेस शेयर करिए ताकि उनको कम्फर्ट हो कि वो भी अपनी फीलिंग्स के बारे में आपसे बात कर सके And last, some basic tips, self-care, hum sabko karne chahiye. Prioritize a healthy and balanced lifestyle. No compromise on sleep, regular meals, physical fitness and activity. But enjoy what you do. Aap log sports khel rahe hai because think about jab aap pehli baar khelna start kiye the, how much you enjoyed it. And then try and do those things and make sure that you enjoy playing. Develop interests outside of your profession. So if you're a tennis player, you know, try playing football or hockey sometime. Try doing some painting, sketching. Try reading, cooking, gardening. Kuch bhi. But koi interest aapke profession ke bahar, aapko apne field mein, apne sport mein bhi bahut help karega. Aapne dekha hoga is baar Olympics mein ek athlete tha jo knitting kar raha tha. Apne gold medal ke liye pouch bana raha tha. Kyunki wo knitting usko focused rakh rahi thi aur usko tension nahi de rahi thi match ke baare mein. Thoda bahut apne phone se break lijiye. Bahut relaxing milega. एफर्ट्स इंपॉर्टेंट हैं रिजल्ट से ज्यादा एफर्ट्स करते रहेंगे रिजल्ट आएगा एफर्ट हमारे कंट्रोल में है रिजल्ट नहीं है फ्यूचर के लिए प्लान करिए अपना नेक्स्ट करियर क्या होगा आपकी रिटायरमेंट जब आएगी आपका जो करियर ट्रांजिशन होगा जूनियर से सीनियर एलीट प्लानिंग करिए डोंट लेट इट कैच यू बाय सरप्राइज मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर आप परेशान हैं प्लीज शेयर योर फीलिंग्स किसी से बात करिए
और रिलेशनशिप्स को इम्पोर्टेंस दीजिए. अपने टीम मेंबर्स, आपके जो एकेडमी में आपके साथ हैं, योर कोचेस, योर फैमिली, योर फ्रेंड्स. दिस पेंडेमिक हैज टॉट अस हाउ इम्पोर्टेंट रिलेशनशिप्स आर. जब हम अकेले रूम में थे और कोई बात करने को नहीं था, तब हमें रियलाइज हुआ ये कितना मैटर करता है. तो स्पोर्ट्स अपनी तरफ है, परफॉर्मेंस अपनी तरफ है, बट रिलेशनशिप्स, ह्यूमन रिलेशनशिप्स अपनी तरफ. ठीक है, ऑन दैट नोट आई विल एंड दिस प्रेजेंटेशन एंड नाउ व्हाट एवर क्वेश्चंस वी हैव. एंड इफ सॉरी अबाउट द लैंग्वेज थिंग, तो अगर आपको कुछ भी डाउट्स है, यू कैन आस्क मी दोज एंड वी कैन डिस्कस दैट. So Gopal ji, you can say whether you want to do it by people talking or in the chat box. Your hands raised hai, so we can whichever. Do raise ho rakhe hain already. Koi Dhar Chandan karke. Dhar Chandan sir, aap mujhe sun pa rahe hain? एक प्रवीण पाल सर, एसएजी धार. आई थिंक एक चैट बॉक्स में मैसेज आया है. हाँ, पार्टिसिपेंट से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके जो भी क्वेश्चन है आप अपने आप को अनम्यूट कर सकते हैं और क्वेश्चन पूछ सकते हैं डायरेक्टली. हेलो, गुड आफ्टरनून मैम. गुड आफ्टरनून मैम. ड्यूरिंग कंपटीशन टाइम जो हमारे होते हैं, तो मैम उस टाइम एंजाइटी बहुत होती है मैम जी. मैम उसे कैसे मतलब ठीक किया जा सकता जी? तो सबसे पहले तो ये हमें समझना जरूरी है कि कंपटीशन से पहले एंजाइटी फील होना नॉर्मल है और ये ज्यादातर एथलीट्स को फील हो रही होगी. तो अगर आपको एंजाइटी है तो आपके ओपोनेंट को भी एंजाइटी हो रही होगी, इसको याद रखना है. दूसरी चीज है, कुछ लेवल तक एंजाइटी एक्चुअली हमारी हेल्प करती है. जैसे मैंने कहा, एंजाइटी क्या है? फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स है. हजारों साल पहले अगर शेर आता था, शेर से भागने के लिए या लड़ने के लिए हमारा एंजाइटी रिस्पॉन्स होता था, इसलिए हार्ट रेट बढ़ती थी ताकि खून ज्यादा बॉडी को मिले. ब्रीदिंग पैटर्न चेंज होता था ताकि ऑक्सीजन ज्यादा मिले. तो अगर आप एंजाइटी फील कर रहे हैं, उसको आप एनर्जी की तरह लीजिए जो आपको एक्चुअली ज्यादा स्ट्रॉन्ग करेगा. इसका मतलब ये नहीं है कि आप प्रिपेयर्ड नहीं है, इसका मतलब ये है कि आप एक्साइटेड हैं. आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है. कुछ रिलैक्सेशन ब्रीदिंग टेक्निक्स भी आप यूज कर सकते हैं कभी कभार अपने आप को थोड़ा सा एंजाइटी लो करने के लिए. थोड़ा डीप ब्रीदिंग, स्टमक से स्लो एक्सहेलेशन करिए, तो वो भी हेल्प करेगा. प्रैक्टिस मैचेस, कंट्रोल ट्रेनिंग ज्यादा करिए, और फिर भी अगर स्ट्रेस लग रहा है तो किसी से बात करिए और उसमें फिर और डिटेल में जा सकते हैं. यस मैम, बट मैम जैसे मैम उस टाइम पे हमारे कंपटीशन में जो हमारी परफॉर्मेंस होती है, जो मैं ट्रायल टाइम में अपने ग्राउंड पे लगा के जाता हूं, मैम उस टाइम वहां पे नहीं बेस्ट नहीं हो पाता है मैम. जी सेम, आई थिंक कंट्रोल ट्रेनिंग इज इम्पॉर्टेंट जहाँ पे हम अपने आप को स्ट्रेस में दोबारा डालें. वॉट यू थिंक अबाउट द कॉम्पिटिशन इज इम्पॉर्टेंट ऑल्सो, राइट? कितना रिजल्ट पे फोकस आ रहा है, बिकॉज सी रिजल्ट इज इन द फ्यूचर, परफॉर्मेंस इज इन द प्रेजेंट. पीक परफॉर्मेंस के लिए योर माइंड एंड योर बॉडी हैव टू बी टुगेदर इन द प्रेजेंट मोमेंट. सो इफ यू स्टार्ट थिंकिंग अबाउट स्कोर, इफ यू स्टार्ट थिंकिंग अबाउट रिजल्ट, इफ यू स्टार्ट थिंकिंग अबाउट लोग क्या कहेंगे, तो आपका माइंड ऑटोमेटिकली बॉडी से दूर चला गया, फ्यूचर में चला गया. उसको वापस लाने की ट्रेनिंग करिए. फोकस ऑन द प्रेजेंट मोमेंट, फोकस ऑन व्हाट यू कैन कंट्रोल, एंड देन यस, स्पेसिफिक टेक्निक्स आप अपने स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट से बात करिए, दे विल बी या कोच से भी, दे विल बी एबल टू गाइड यू. थैंक यू सो मच मैम, हैव अ नाइस डे मैम. कैन आई आस्क यू समथिंग मैम? जी प्लीज. मैम पूछना था कि नॉवेल्स कुछ हेल्प करते हैं अपनी मेंटल हेल्थ, मतलब जैसे कुछ अपन अच्छा करना चाहें, फोन का थोड़ा मतलब ऐसे रहता है कि फोन पे ही लगे रहते हैं पूरे टाइम, तो उसको हटने के लिए शायद नॉवेल्स थोड़ी हेल्प करें, किसी ने सजेस्ट किया मुझे. बिल्कुल, रीडिंग सबके लिए अच्छा होता है, राइट? रीडिंग की हैबिट, एक तो नॉवेल्स, फोन से क्या होता है स्ट्रेन ज्यादा पड़ता है थोड़ा, एंड कंटिन्यूसली सिर्फ एक ही चीज करेंगे, कोई भी एक चीज करेंगे तो उस पे स्ट्रेस हमें ज्यादा हो जाता है. सो रीडिंग इज अ वेरी गुड हैबिट फॉर everyone. बहुत रिलैक्सिंग एक्टिविटी एक्चुअली होती है, हमारा माइंड स्टिम्युलेट नहीं होता, पूरी लाइट नहीं जल रही होती. सो एंड आप डिफरेंट डिफरेंट चीजों के बारे में पढ़ रही है, कभी किसी की ऑटोबायोग्राफी पढ़नी है, कभी कोई मर्डर मिस्ट्री पढ़नी है, कभी यू नो दूसरे देशों में क्या हो रहा है पढ़ना है. सो रीडिंग इज अ वेरी गुड एक्टिविटी, लेकिन आई अंडरस्टैंड कि बहुत लोगों को रीडिंग का शौक नहीं है, कोई बात नहीं, कुछ और करिए, ड्रॉइंग, स्केचिंग, डांसिंग, पेंटिंग, कुकिंग, गार्डनिंग,
कुछ भी कर सकते हैं राइट बट किसी भी चीज जिसमें आपका माइंड फोकस्ड हो आपकी बॉडी एक्टिव हो और आप ध्यान उस चीज में दे रहे मैम कंपटीशन से पहले वाला दिन होता है उसको मतलब अपन सोच के ऐसे सोते हैं कि मतलब सोचते ऐसे कि बहुत जल्दी सो जाएंगे तो लेकिन वो कल के प्रिपरेशन इतनी माइंड में चलती रहती है ना कि ऐसे सोचते हैं कि अब पता नहीं कितनी देर में नींद आएगी आपको ट्राई नहीं करना है बहुत ज्यादा जल्दी सोना वो तो प्रॉब्लम है राइट क्योंकि आप अगर लेट गए और आपको नींद नहीं आ रही है तो आपका माइंड चलने लग जाएगा कल क्या होगा कल क्या होगा तो वर्स हो जाएगा नॉर्मल जितने टाइम पे सोते हैं उसी टाइम पे सोइए नॉर्मल जितने टाइम पे उठते हैं उसी टाइम पे उठिए राइट एंड कॉम्पिटिशन से पहले वाले दिन भी अपने आप को बिजी रखिए दूसरी चीजों में इसलिए मैंने कहा दूसरी चीजों में इंटरेस्ट बनाइए तो अगर आपको रीडिंग का शौक है तो आप पिछली रात को बुक पढ़ रहे होंगे तो आपको कॉम्पिटिशन के बारे में एक्स्ट्रा सोचने का टाइम ही नहीं मिलेगा बढ़िया तो टाइम ही नहीं मिलेगा वरी करने का जी मैम थैंक यू मैम हेलो मैम हेलो जी मैम अपने गेम को एंजॉय कैसे करें हाउ टू एंजॉय योर गेम आप ये सोचिए कि आप पहली बार जब फील्ड पे गए थे और आपने आप क्या खेलते हैं मैं आर्चरी खेलती हूँ अच्छा तो आप ये सोचिए कि आप पहली बार जब फील्ड पे गए थे और आपने पहली बार बो एंड एरो पकड़ा था और वो मारा था कैसा लगा था राइट क्योंकि जब हम पहली बार खेल रहे थे तो हम ये नहीं सोच रहे थे मेडल आएगा कि नहीं आएगा स्कूल बंक करने का चांस मिल रहा था घर से दूर रहने का चांस मिल रहा था दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करने का चांस मिल रहा था इसलिए हम कर रहे थे राइट तो उन चीजों पे ज्यादा ध्यान दीजिए जो फीलिंग है कि आप बाहर हैं ओपन में हवा चल रही है आपका एकदम फोकस कैसे कर पा रहे हैं उसकी स्किल को एंजॉय करिए तो मैं बैडमिंटन खेलती थी स्कूल में तो मेरे लिए एक तो जो शटल कॉक की आवाज आती थी जब एकदम बढ़िया शॉट लगता था वो फट करके पूरे हॉल में गूंजती थी इतना अच्छा लगता था मुझे और दूसरा जो जंप करके जो एकदम पैर फोल्ड करके जो स्मैश पड़ती थी और ओपोनेंट का जो फेस दिखता था उसमें मुझे बहुत मजा आता था तो आप अगर मेडल्स को छोड़ के अपनी गेम पे ध्यान देंगे और गेम को एंजॉय करिए आप देखिए आप दूसरी क्या चीजें एंजॉय करते हैं आप डांस एंजॉय करते हैं फ्रेंड्स के साथ हैंग आउट करते हैं उसमें आपको क्या अच्छा लगता है और आप फिर अपने स्पोर्ट में भी लाइए इंजॉय करने का मतलब ये नहीं है कि सीरियसली नहीं खेल रहे राइट मैं तो लूडो भी खेलती हूँ तो सीरियसली खेलती हूँ लेकिन मजा बहुत आता है राइट सो इंजॉय करना और सीरियसली लेना दोनों चीजें साथ में हो सकती है हेलो मैम हेलो मैम मैं आर्चरी खेलता हूँ जी जैसे कि प्रैक्टिस में मैम शूटिंग भी अच्छा होता है और रिदम भी अच्छा रहता है स्कोर भी लगता है अच्छा लेकिन मैम कंपटीशन में जाने के बाद अलग अलग थॉट आने लगते हैं कि जीतूंगा कि हारूंगा तो मैम तो कैसे दूर करें तो इसको ना सबसे पहले आपको अपने एटीट्यूड में वो बदलाव लाइफ में लाना पड़ेगा सबसे पहले राइट और अगेन जैसे मैंने स्टार्ट ही शुरू से किया था कि हम बचपन से हमें मार्क्स के बारे में बात करते हैं बचपन से स्कोर मेडल पेरेंट्स भी उसी चीज से खुश होते हैं कोचेस गेट हैप्पी विद दैट मीडिया अटेंशन मिलता है उससे राइट पर यू हैव टू थिंक कि व्हाट इज इम्पोर्टेंट फॉर यू वो मेडल का मीनिंग क्या है चीटिंग करके मेडल मिल जाता है वुड यू टेक इट नहीं बहुत ईजी मैच खेल के आप जीतते तो क्या आप उस चीज को एंजॉय करते नहीं मैम राइट जब सबसे ज्यादा टफ फाइट होती है अगर मैं आप सबसे पूछूं आपका बेस्ट मैच कौन सा था तो आपका सबसे ईजी मैच नहीं होगा वो आपका सबसे टफ मैच होगा वो ऐसा मैच नहीं होगा जिसमें आप 20 लव से जीत गए वो मैच होगा जो आप 2022 से जीते हो राइट सो आप क्यों खेलते हो क्योंकि आपको वो चैलेंज अच्छा लगता है यू एंजॉय दैट कॉम्पिटिशन यू एंजॉय वॉन्टिंग टू बी बेटर कल जितना भाग पा रहे थे उससे आज बेटर भाग पा रहे सो इफ यू आर एबल टू ब्रिंग दैट इनटू योर डे टू डे एटीट्यूड तो उससे आपकी इन तरीके की थॉट्स ज्यादा कंट्रोल में आएंगी उस टाइम पे कंपटीशन के टाइम पे ज्यादा टाइम मत फ्री रखिएगा ताकि आप ज्यादा सोचे ना अपना एक रूटीन बनाइए एक प्री परफॉर्मेंस रूटीन होता है जिसमें आप कुछ फिक्स्ड एक्टिविटीज करते हैं जिससे आपका बॉडी एंड माइंड थोड़ा ऑटोमेटिक जोन में आ जाए बट अगेन इस टाइप की चीजों के लिए अगर आपके सेंटर में एक साइकोलॉजिस्ट हैं या कोच हैं जिनसे आप बात कर सकते हैं कोचेस से भी प्लीज मेंटल ट्रेनिंग के बारे में बात करिए उनको बहुत जानकारी होगी राइट तो उनसे पूछिए कि क्या कर सकता हूँ जब ये होता है सिर्फ टेक्निकल ट्रेनिंग ही नहीं होती है स्पोर्ट्स में राइट माइंड को भी ट्रेन करना टेक्निकल होता है
थैंक यू मैम. आई थिंक मेंटल हेल्थ से रिलेटेड सवाल चैट पे भी आया था जो पूछ रहे थे कि एज अ स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट क्या हम डिप्रेशन एंग्जाइटी को ट्रीट करते हैं या डू वी रेफर इट. सो एज अ सो सम पीपल आर स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट हु आर ट्रेन्ड ओनली इन स्पोर्ट्स साइकोलॉजी. दे आर एबल टू लुक एट बेसिक थोड़ा बहुत इफ यू आर अ लिटिल स्ट्रेस्ड इफ यू आर अ लिटिल एंग्शियस वरिड दे विल हेल्प यू एड्रेस दैट एंड इम्प्रूव योर परफॉर्मेंस एज एन एथलीट. If you're looking at depression and anxiety as illnesses, you need to be able to refer it to someone who is trained in the field of clinical or counseling psychology. Some sports psychologists are also trained clinically to treat these problems. If that is the case, they can do it themselves. If they themselves are not trained and are specializing only in sports and performance, then they would have to refer. लेकिन एज अ फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट डेफिनेटली आप उनके पास जा सकते हैं. दे विल बी एबल टू गिव यू बेसिक गाइडेंस एंड गाइड यू वेयर एवर इज रिक्वायर्ड. हेलो. यस. गुड आफ्टरनून. मेरा ये सवाल है, जब हम ट्रेनिंग कर रहे होते हैं तो मतलब एक टाइम ऐसा आता है हमारा लेवल हमारा स्कोर बहुत हाई हो जाता है और फिर पता नहीं कुछ महीनों बाद या फिर कुछ टाइम बाद ऐसा होता है कि फिर स्कोर नहीं आता. हम मेहनत कर रहे होते हैं लेकिन फिर पता नहीं क्या होता है स्कोर नहीं आता. मतलब अगर हम 120 पे आते होते हैं तो 110 पे आ जाते हैं ना, उस टाइम पे हम क्या करते हैं. सॉरी मुझे आपकी आवाज एकदम ठीक से नहीं आई. डॉक्टर संगीता या गोपाल एनीवन इफ आप थोड़ा थोड़ा सुनाई दिया. हेलो. हाँ जी मैम, अब आ रही है मेरी आवाज? हाँ अभी बेटर है. अच्छा मैम, मेरा ये सवाल था कि हम जब ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, पांच महीने, ठीक हम ट्रेनिंग कर रहे होते हैं तो एकदम से हमारा स्कोर बहुत अप हो जाता है, हाई हो जाता है. हम अगर 120 मार रहे होते हैं, 115 मार रहे होते हैं, वो ठीक होता है. लेकिन कुछ टाइम बाद में हम एकदम स्कोर बहुत लो होने लगता है, मतलब कि हम पहुंच जाते हैं 100, 99. तो मैम उस टाइम में हमें क्या करना चाहिए मैम? वो सो स्कोर सिर्फ एक इंडिकेशन है राइट, उस बट स्कोर हमें ज्यादा कुछ बताता नहीं है राइट. हमें इसलिए ये कहते हैं कि स्कोर पे ज्यादा ध्यान नहीं देना है. स्कोर सिर्फ एक इंडिकेशन है कुछ प्रॉब्लम हो रही है. तो आपको देखना है क्या टेक्निकली कोई प्रॉब्लम हो रही है या आपको देखना है कुछ मेंटली प्रॉब्लम हो रही है राइट. माइंड में आप देखिए कि क्या परेशानी हो रही है. किसी से डिटेल में इसके बारे में बात करने की कोशिश कीजिए कि क्या मेरा फोकस लूज हो रहा है. अगर फोकस लूज हो रहा है तो मैं किस चीज के बारे में ज्यादा बात कर रही हूँ, क्या मेरी घबराहट बढ़ रही है, क्या मैं लाइफ में किसी और चीज की वजह से परेशान हूँ, मेरे कोई फ्रेंड से प्रॉब्लम हुई है, मुझे कोच के साथ कंफर्टेबल कुछ नहीं लग रहा है, कुछ भी हो सकता है. फैमिली में कुछ परेशानी है, क्या उसकी वजह से मैं ज्यादा परेशान हूँ जिसकी वजह से मैं फोकस नहीं कर पा रही हूँ. तो सिर्फ स्कोर कम हो गया है उसको ज्यादा करना है. अगेन आप मशीन नहीं है, हमें समझना पड़ेगा कि प्रॉब्लम क्या है. तो किसी से बात करिए लेकिन ये याद रखिएगा कि जरूरी नहीं है कि सिर्फ टेक्निकल कुछ मिस्टेक हो रही हो. हो सकता है कि कोई माइंड से आपका थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आप फील कर रहे हो किसी भी रीजन से. और ये याद रखिएगा कि हाईज लोस सबकी लाइफ में आते हैं राइट. सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, रॉजर फेडरर सबकी लाइफ में उतार चढ़ाव आते हैं, नॉर्मल है. थैंक यू मैम. हेलो मैम. हाय हाय प्रीति. मैम मैं शूटिंग से हूँ जी. मैम एक टाइम ऐसा आता है कि हमारा शूटिंग में बहुत डाउन स्कोर जाता है लेकिन मैम उसके पास फिर कॉम्पिटिशन आ जाता है जी. तो मैम हमारा कॉन्फिडेंस भी लो हो जाता है और हमें बहुत ज्यादा टेंशन होने लगती है क्योंकि हमारी ट्रेनिंग अच्छी नहीं चल रही होती है. तो उस टाइम पर हम कैसे अपने आप को वो करें? सो मुझे लगता है कि अगेन अ लॉट ऑफ सवाल जो आप सब पूछ रहे हैं उसमें यू वुड रिक्वायर डिटेल्ड इंटरवेंशन, कुछ सेशंस लगेंगे. बट अगर मैं बहुत जनरली बात करूं तो मैं ये कहूंगी कि हमारे जो मैचेस होते हैं ना वो भी आई कंसिडर देम एज ट्रेनिंग राइट. सो आप जब प्रैक्टिस में होते हैं तो आप
अपनी टेक्निकल स्किल्स पे काम कर रहे होते हैं, अपना ग्रिप पे, शोल्डर पे, ब्रीदिंग पे. जब आप मैच में होते हैं तो आप स्ट्रेस को हैंडल करने की ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, अपने फोकस को मेंटेन रखने की ट्रेनिंग कर रहे होते हैं. तो मैच को इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस अपने कॉन्फिडेंस में मत दीजिए. दैट हाउ गुड और बैड आई फील अबाउट माई सेल्फ इज बेस्ड ऑन माई परफॉर्मेंस इन अ मैच. कोई भी एक मैच इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता. हमेशा दूसरे अपॉर्चुनिटीज मिलेंगे आपको मैचेस को भी एज लर्निंग अपॉर्चुनिटीज. मैं क्या सीख सकती हूँ इससे. और अपने सारे कॉन्फिडेंस को भी सिर्फ स्पोर्ट्स से रिलेट नहीं करना. आप सिर्फ एक एथलीट नहीं हो. तो मैं सिर्फ एक साइकोलॉजिस्ट नहीं हूँ, मैं 2400 घंटे साइकोलॉजिस्ट नहीं हूँ, राइट. मैं अपने, मुझे गिटार बजाने का भी शौक है, मुझे गार्डनिंग करने का भी शौक है, मुझे डांस करने का भी शौक है, मैं अपने दोस्तों के साथ भी घूमने जाती हूँ, मैं अपनी फैमिली के साथ भी टाइम स्पेंड करती हूँ, और उन सब के साथ इतनी अच्छी से पेशेंस से कभी कभी बात भी नहीं करती, कभी उन पे झगड़ा, उन पे भी चीख चिल्ला देती हूँ, कभी टेंशन में होती हूँ. तो आप लोग सिर्फ एथलीट नहीं है, आपको सिर्फ एक काम नहीं है कि स्कोर लाना है, स्कोर लाना है. और आपका कॉन्फिडेंस, आपके क्या उसूल हैं, आपकी क्या वैल्यूज हैं, आप किस तरीके के दोस्त हो, आप क्या किस तरीके से अपने जीवन में अपने आसपास के लोगों के लिए कॉन्ट्रीब्यूट करते हो, आपका वर्क एथिक क्या है, कितना डिसिप्लिन मेंटेन करते हो, कितने ऑनेस्ट हो, कितने हार्डवर्किंग हो, इन सब चीजों को मिला के अपना कॉन्फिडेंस देखना है. सिर्फ स्कोर से नहीं आना. सिर्फ स्कोर से आएगा ना तो इतना ज्यादा प्रेशर डाल देंगे तो स्कोर भी नहीं आएगा, प्रॉब्लम ये हो जाती है. स्कोर के पीछे भागेंगे तो स्कोर भी भागेगा, स्कोर के पीछे ना भागे तो स्कोर भी नहीं भागेगा, आ जाएगा पास में. यस मैम, थैंक यू मैम. हेलो मैम जी. हेलो मैम. हेलो. हाँ जी मैम. जी आईफोन जी आप पहले पूछ लीजिए. हाँ हाँ मैम, एक्चुअली ना कंपटीशन से पहले लाइक 2 आवर्स या 3 आवर्स पहले फर्स्ट बाउट के टाइम पूरी डलनेस जैसा होता है मैम. प्रैक्टिस तो ट्रेनिंग तो अच्छी सी हो रही रहती है बट कंपटीशन के पहले ही थोड़ा पूरा डलनेस लगता है मैम. एग्जैक्टली क्या रीजन रहेगा उसका? सो इसको ना हम स्पोर्ट्स में कहते हैं साइकिंग अप एंड साइकिंग डाउन. हर एक इंसान का अलग एनर्जी लेवल होता है. सो अगर हम एग्जाम्पल लें दो बहुत फेमस प्लेयर्स के, अगर माइकल फेल्प्स को देखें तो माइकल फेल्प्स कंपटीशन से पहले ड्रेसिंग रूम में अकेले बैठते थे, हेडफोन्स लगाते थे, एकदम शांत रहते थे, राइट. दूसरी तरफ हुसैन बोल्ट को देखें तो वो स्टेडियम में जाके सब लोग के सामने उनको चेयर अप करते थे, राइट. पॉसिबल रीजन क्या है? एक इंसान अपनी हार्ट रेट को, अपनी बॉडी को काम डाउन करना चाहता है, एक इंसान बढ़ाना चाहता है. तो कुछ प्लेयर्स होंगे जो अकेले टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, किसी से ज्यादा बातचीत नहीं करना चाहते हैं. कुछ प्लेयर्स होंगे जो फास्ट पेस्ड म्यूजिक सुनेंगे, एक्साइट होंगे, बात करेंगे. आपको ये देखना है कि आपका आइडियल लेवल क्या है जिसपे आप बेस्ट परफॉर्म करते हो, और उसके लिए आपको एक्शंस लेने हैं. तो अगर आपको डलनेस फील हो रही है तो आपको साइक अप होना है, एनर्जी बढ़ानी है. कैसे कर सकते हैं? थोड़ा वार्म अप ज्यादा इंटेंस करिए, फास्ट म्यूजिक, थोड़ा जोश वाला, जुनून वाला म्यूजिक प्ले करिए, लोगों से बातचीत करिए, थोड़ा अपने आप को ज्यादा एक्टिव रखिए ताकि आपकी वो एनर्जी लेवल थोड़ी ज्यादा हाई हो. बहुत ज्यादा एनर्जेटिक होते हैं और लेट्स से शूटिंग आर्चरी जैसा स्पोर्ट है जिसमें आपको काम डाउन करना है तो स्लो म्यूजिक सुनिए, ब्रीदिंग को अपनी स्लो डाउन कर दीजिए, थोड़ा सा टाइम अकेले बिताइए, थोड़ा काम डाउन हो जाइए. सो हमें समझना पड़ेगा आपका जोन क्या है जिसपे आप बेस्ट परफॉर्म करते हो, और वो अवेयरनेस आपको आएगी कि मेरा मेंटल इमोशनल स्टेट कैसा होता है जब मैं अच्छा खेलती हूँ, तो आप उस चीज को बैलेंस कर पाएंगे. ओके थैंक यू जी. संदीप जी आप सवाल पूछना चाहेंगे? आपने टाइप तो किया है बट आप पूछ भी लीजिए. गुड आफ्टरनून मैम. गुड आफ्टरनून जी. मैम मुझे चिल्ड्रन के बारे में पूछना था. अप टू 5 इयर्स. अप टू 5 इयर्स. उसको कैसे हैंडल करें? जी मैम. जी चिल्ड्रन को हैंडल करने के लिए एक तो सबसे पहले अफेक्शनेटली, प्यार से, बिना ज्यादा गुस्सा हुए. वो तो वैसे सबके साथ है. मुझे लगता है कि हम जैसे बच्चों को हैंडल करते हैं वैसे हमें बड़ों को भी हैंडल करना चाहिए. थोड़ा ज्यादा अफेक्शन दिखाएंगे, केयर दिखाएंगे तो बेटर होगा. आप ये स्पोर्ट्स के कॉन्टेक्स्ट से पूछ रहे हैं या मतलब आपके बच्चे हैं घर पे उनके हिसाब से पूछ रहे हैं? दोनों. ठीक है. तो बच्चों को रूल्स की जरूरत होती है, लेकिन रूल्स को बहुत ज्यादा रूल्स मत रखिए. कम रूल्स रखिए जिसको आप एकदम फॉलो कर सके,
राइट, बच्चा टेंट्रम थ्रो करता है, आप पहले से डिसाइड कर लिए, अगर कोई बच्चा टॉय मांग रहा है आपसे, राइट, आप पहले से डिसाइड कर लिए आपको देना है कि नहीं देना है, अगर देना है तो पहली बार मांगने से दे दीजिए, अगर नहीं देना है तो चाहे वो रोए चीखे चिल्लाए तमाशा करे, नहीं देना है। कंसिस्टेंसी मेंटेन रखनी है कि जो रूल बनाया है उस रूल को फॉलो करना है। दूसरी चीज है पनिशमेंट अवॉइड करिए, पनिशमेंट सीखने का सही तरीका नहीं है, पनिशमेंट से बच्चा सही चीज नहीं सीखता, बच्चा पनिशमेंट को अवॉइड करना सीख जाता है, कभी कभी खुद से ज्यादा गुस्सा अग्रेसिव भी हो जाता है। तो पनिशमेंट में इतना रिलाई नहीं करिए, रिवॉर्ड पे अच्छी चीजों को ज्यादा अटेंशन दीजिए, उससे थोड़ा सा बेटर होगा। बचपन से बच्चों में रिजल्ट से ज्यादा एफर्ट की वैल्यूज की इंपॉर्टेंस दीजिए। मेरे पास कोई भी प्लेयर आता है जो मेरे से बात करते हैं, किसी भी लेवल पे हो, राइट, वो ये आके नहीं बोलते कि, मतलब जब मैं पूछती हूँ टूर्नामेंट कैसा रहा, तो आदत ये होती है कि सेमीफाइनल में आउट हो गया, राइट, ये तो ऐसे हो गया कि कोई माउंट एवरेस्ट चढ़ के आया है और हम पूछते हैं कैसी थी क्लाइंब और बोलते हैं मैं चढ़ के आ गया, राइट, ये क्या हुआ, पूरा एक्सपीरियंस था आपका, राइट, आपकी ट्रेनिंग थी, आप गए, आपने क्या क्या किया, कैसा एक्सपीरियंस किया, क्या एंजॉय किया, किस किस से मिले, कौन सा सबसे डिफिकल्ट मोमेंट लगा, कौन सा सबसे अच्छा मोमेंट लगा, खेलने में कितना फोकस थे, इतना सब कुछ है। उसको एक नंबर से, एक रिजल्ट से छोटा नहीं बना देना। तो शुरू से बच्चों में एफर्ट की ज्यादा वैल्यू डालिए, हार जीत होती रहेगी, हार भी सीखना ज्यादा जरूरी है। जो बच्चे पहले से कभी कभार हारना सीख जाते हैं वो आगे चल के बेटर करते हैं, क्योंकि हार से उनके फिर कॉन्फिडेंस पे असर नहीं पड़ता। मेरी टीचर ने मुझे कहा था सेकेंड स्टैंडर्ड में, मैं सेकेंड आई थी, मैं बड़ी परेशान थी, उसने बोला अच्छी बात है कि तुम सेकंड आए हो, अब हमेशा ज्यादा काम करोगे। सेकंड ही आती रही, ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में फर्स्ट आ गई, तो सही टाइमिंग हुई, राइट। तो बच्चे की पर्सनैलिटी को ज्यादा डेवलप करें। ऑल्सो इतनी यंग एज से एक स्पेसिफिक स्पोर्ट में मत डालिए, बच्चे जब छोटे होते हैं, 10 साल से कम के होते हैं, उनको ज्यादा एक्सप्लोर कराइए। उस टाइम पे क्या भागना फेंकना कूदना ये सब सीखना होता है, उस टाइम पे छोटी छोटी चीजें, ग्रिप कैसे कंट्रोल करनी है, ये क्या करना है, उसकी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं होती है। तो बड़ी मोटर स्किल्स को पहले, इसलिए जिस जिस स्पोर्ट में इंटरेस्ट है उस स्पोर्ट में डालिए। 6 महीने ये खेलने का मन कर रहा है, 6 महीना वो खेलने का मन कर रहा है, सिंगिंग का मन कर रहा है, डांसिंग का मन कर रहा है, उनको एक्सप्लोर करने दीजिए। और आप उनका सपोर्ट सिस्टम बनिए कि एज लॉन्ग एज मैं अपनी वैल्यूज को फॉलो करूं, रिजल्ट से फर्क नहीं पड़ता, मेरे पेरेंट्स, मेरा कोच, मेरा सपोर्ट स्टाफ मेरे साथ है, और उनका रिएक्शन चेंज नहीं होगा। क्योंकि बच्चों का सबसे ज्यादा, एंड बच्चों का ही नहीं, अडल्ट का भी प्रेशर सबसे ज्यादा मैच में कब आता है, पेरेंट्स को डिसअपॉइंट नहीं करना, कोच को डिसअपॉइंट नहीं करना, फैंस को डिसअपॉइंट नहीं करना। लेकिन अगर मैं ये प्रेशर ही हटा दूं कि हम तुम्हारे साथ हैं, हम एक डिसअपॉइंट नहीं होंगे, वी आर ऑलरेडी प्राउड ऑफ यू, तुम बस अब खेल के आओ, इंजॉय करके आओ, अपनी लाइफ जी के आओ, तो इस इंसान को प्रेशर नहीं होगा, फ्री होके खुल के खेलेगा, बेटर खेलेगा। किसी और ने पूछा था हाउ टू लिव अ केयर फ्री लाइफ, नॉट केयर अबाउट व्हाट अदर पीपल से। आई थिंक कंपैरिजन मत करिए, राइट, जितना कंपैरिजन कम रखेंगे, अपनी स्ट्रेंथ पे ध्यान दीजिए तो ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अगर एक बैट्समैन अपनी बॉलिंग एवरेज पे ध्यान देने लग गया और एक बॉलर अपनी बैटिंग एवरेज पे ध्यान देने लग गया, दोनों ही फेल हो जाएंगे, दोनों को प्रॉब्लम होगी, राइट। तो मेरे में क्या अच्छा है उस पर ज्यादा फोकस करिए। सोशल मीडिया को थोड़ा सा आप लाइटली लीजिए, राइट, खुद कुछ पोस्ट करने करिए, दूसरे के ओपिनियंस पे ना पॉजिटिव ना नेगेटिव ज्यादा ध्यान मत दीजिएगा। कुछ लोग अच्छा ही बोलेंगे, कुछ लोग खराब ही बोलेंगे, और ये याद रखिए कि 100% लोग हमसे कभी खुश नहीं होंगे, कुछ कुछ लोग हमसे परेशान ही रहेंगे, कुछ कुछ लोगों का हमारा तरीका पसंद नहीं आएगा। एज लॉन्ग एज 70-80% लोग आपसे ठीक है, 20% लोग आपसे ठीक नहीं है, कोई बात नहीं, ये बेस्ट 100% सक्सेस रेट लोगों को खुश करने में पॉसिबल नहीं है। हेलो मैम जी, हम कौन कौन से बुक फॉलो कर सकते हैं स्पोर्ट्स साइकोलॉजी में? सॉरी, कौन कौन से क्या? एनी बुक्स हम फॉलो कर सकते हैं स्पोर्ट्स साइकोलॉजी में? जी, बुक्स मुझे एक्चुअली एथलीट्स के लिए कुछ अलग बुक्स बनाई गई हैं, मुझे एग्जैक्ट नाम अभी पता नहीं है, मैं पता करके भेज दूंगी आपके यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजर्स हैं उनको। कोचेस के लिए अलग होती हैं, प्लेयर्स के लिए अलग होती हैं। जनरली आप
कुछ ऑटोबायोग्राफीज भी पढ़े हैं एथलीट्स की, उनमें भी हेल्प मिलता है, तो वो मैं आपके ऑर्गेनाइजर्स के साथ शेयर कर दूंगी एंड वो आपको पास ऑन कर देंगे। जी थैंक यू। आप जी कोच हैं या प्लेयर हैं? दोनों ही हूं मैं, इक्विस्ट्रियन में, इक्विस्ट्रियन में हूं। अरे बढ़िया, जी थैंक यू। नमस्कार मैम। पुष्कर जी आप पहले पूछ लीजिए, उसके बाद नंदिता जी आपके पास। हाँ जी मैम, मुझे रिकॉर्डिंग भिजवा दो सकते हो आप जो ये सेशन चलाया आपने? जी वो मैं गोपाल जी से बात कर लूंगी। प्लीज मैम हमसे बात करो, बहुत अर्जेंट जरूरत है, जो आपका जो सेशन चला उसकी मुझे ना बहुत ही अर्जेंट जरूरत है। और सर आप जब दोबारा सेशन कराना चाहेंगे आप बता दीजिएगा, हम मेंटल हेल्थ के बारे में बात करने को 100% मैं बच्चों को भी दिखाऊंगा और सब मतलब एक दो ऐसे वो है कि उनको दिखाना बहुत जरूरी है। नंदिता जी आप, you had a question। हाय, तो अगर किसी एथलीट को यू नो स्लीप पैरालिसिस हो रही है, सॉरी किसी एथलीट को स्लीप पैरालिसिस हो रही है, यू नो स्लीप पैरालिसिस, तो हाउ कैन वी ओवरकम दैट? स्लीप पैरालिसिस के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप स्पीक टू अ डॉक्टर फर्स्ट, राइट, एंड अंडरस्टैंड इफ देयर इज एनीथिंग रिलेटेड टू अ फिजिकल एस्पेक्ट, एंड इफ ऑल अदर एस्पेक्ट स्लीप आर क्लियर्ड देन यस साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स कैन ऑल्सो इम्पैक्ट योर स्लीप, राइट। सो इफ एंड सेपरेटली एड्रेस इफ देयर इज एनी काइंड ऑफ डिस्ट्रेस करंट पास्ट में समथिंग बीन बॉदरिंग थिंग्स लाइक दैट, तो उन चीज़ों को एड्रेस करिए, बट दिस इज गोइंग टू बी अ मतलब यू हैव टू गेट इट चेक इन डेप्थ एंड यू ऑल्सो हैव टू सी इफ इट्स समथिंग दैट बॉदर्स यू, हाउ मच इट ट्रबल्स यू, क्रिएट्स अ प्रॉब्लम। यस मैम। यस तेजिंदर जी जी, गुड इवनिंग। गुड इवनिंग मैम, मैं जूडो कोच हूँ, मेरा एक खिलाड़ी है जो अभी हम नेशनल खेलने गए थे के बाल बड़े हुए थे, उसको आता कि बाल कट करके छोटे आना, नेशनल का कंपटीशन है, उसे कट नहीं किया और सारी बाउट के अंदर वो अपने बाल एक आग से बाल संभालता गया और उसको हंसू घुमा के डिस्क्वालीफाइड कर दिया गया उसको जी। उसके ऊपर मैंने उसको बाहर निकल के डांट लगाई कि तुमने ये एक्टिवेट क्यों किया, इतना अच्छा तू खिलाड़ी था, वो खेल नहीं पाया अपने बालों की वजह से जी। तो वो अब उसने कह दिया कि मैं जूडो गेम ही छोड़ देता हूँ, मैं आता नहीं हूँ। मुझे लगता है कि ज्यादातर ना हमें कॉन्सिक्वेंसेस लाइफ में खुद ही मिल जाते हैं, राइट। सो एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं, अगर एक बच्चा पढ़ाई नहीं करेगा तो वो फेल हो ही जाएगा, राइट। अब वो फेल हो गया, उसके बारे में उसको कैसा लगता है हमें वो समझने की जरूरत है। हमें उसको उस समय डांटने की जरूरत नहीं है कि देखा तुमने पढ़ाई नहीं करी इसलिए तुम फेल हो गए, अगली बार ऐसे करना है ऐसे करना है। उससे क्या होगा, बच्चा डिफेंसिव हो जाएगा, उस पढ़ाई ना करने से और उस एग्जाम में फेल होने से उसका फोकस आ जाएगा कि मेरी मम्मी मुझे डांट रही है और मेरी मम्मी मुझे सारा टाइम डांटती है। कॉन्सिक्वेंसेस हमारे खुद से आएंगे, राइट। हम वैल्यू सिखा सकते हैं, राइट। उसके बाद बच्चा पढ़ता है नहीं पढ़ता उसका, उसको खुद से कॉन्सिक्वेंस मिलेगा। सो अगर एक बच्चा हेयर कट नहीं करा रहा और आपने एक बार सजेस्ट किया है कि यू नो करवा लो, उसके बाद डिस्क्वालीफाई हो गया, वो खुद ही परेशान हो जाएगा। उसको उसके बाद डांटने की जरूरत उस समय नहीं है, उसके साथ बैठो, उसे समझो उसको कैसा फील हो रहा है, उसके कॉन्फिडेंस को, उसकी प्रायोरिटीज में कुछ चेंज आया है कि नहीं आया है। और अगर उसमें कुछ ऑटोमेटिक शिफ्ट आएगा तो आप देखेंगे कि ये बच्चा खुद से ही बाल कटा लेगा, राइट। हमें एज द सपोर्ट, हमें ज्यादातर बच्चों को बताना नहीं है क्या करना है, हमें बच्चों से ही इतना कंफर्टेबल बनाना है कि बच्चे हमसे खुल के बात कर पाए, अपनी जो एंग्जाइटी है, अपने जो फियर है, अपना जो कॉन्फिडेंस है, उस चीज के बारे में जो प्रॉब्लम्स है उसके बारे में अगर खुल के बात कर पाए तो आप ये देखेंगे कि बच्चे खुद ब खुद अपना सोल्यूशन ही निकाल लेंगे और फिर आपको उनको ज्यादा समझाने की भी जरूरत नहीं पड़ती। अभी क्या होता है, बच्चे डरते हैं ये क्या बोलेगा वो क्या बोलेगा, एम्बैरेस हो जाते हैं, शेयर नहीं करते हैं, इतनी एनर्जी उस फीलिंग को छुपाने में, उस फीलिंग से भागने में लग जाती है कि एक्चुअल काम पे ध्यान ही नहीं दे पाते। सो ऑटोमेटिक जो फेलियर आता है उसको आने दीजिए,
राइट। अब जैसे एग्जाम में फॉर एग्जाम्पल बच्चा नहीं पढ़ता, फेल हो जाता है, कई पेरेंट्स क्या करते हैं, चीटिंग से उसको पास करा देते हैं। यहाँ पे अब बच्चे ने गलत चीज सीख ली कि मैं मेहनत नहीं करूंगा, कोई बात नहीं, पेरेंट्स आते हैं, हम क्या कहते हैं, फेल होता है होने दो, थर्ड स्टैंडर्ड में फेल होना सीख जाएगा, फोर्थ स्टैंडर्ड से कभी दोबारा गलती नहीं करेगा, राइट। तो हमें इतना प्रोटेक्टिव नहीं होना, हमें एक फाउंडेशन देनी है, एक सपोर्ट देना है कि हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन वैल्यूज पे, प्रिंसिपल्स पे, मॉरल्स पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। हेलो मैम जी। हेलो मैम, कुछ एथलीट को सुपरस्टिशंस होते हैं, उसको कैसे हम मैनेज करें? स्पोर्ट्स में सुपरस्टिशंस होना बहुत कॉमन है और हमें ये देखना है कि क्या वो, और वो अच्छे भी होते हैं एक्चुअली, क्योंकि स्पोर्ट्स में इतनी अनसर्टेनिटी होती है कि अगर हमारे कुछ एक्शन से हमें लगता है कि इस एंग्जाइटी को हम कंट्रोल में ला सकते हैं और हम अपने बिहेवियर को ऑटोमेटिक कर सकते हैं, जैसे कितनी बार बॉल बाउंस करनी है, एक पर्टिकुलर टाइप की शर्ट पहननी है, पूजा करनी है जाने से पहले, तो वो चीजें एक्चुअली हेल्दी भी होती हैं और प्लेयर्स को हेल्प भी करती हैं। हमें बस ये देखना है कि वो सुपरस्टिशन किसी भी तरह से नेगेटिवली इफेक्ट ना कर रहे हो परफॉर्मेंस को, इतना ज्यादा डिस्ट्रैक्ट कर देते हैं या वो नहीं कर पाते तो एकदम बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं, उस तरीके से ना हो, बट अदरवाइज ये जो रिचुअल्स रूटीन्स होते हैं ये स्पोर्ट्स का पार्ट है, इसको करने देना है। हम सबके पास कुछ कुछ होता है, कोई लकी शूज हो गए, लकी शर्ट हो गई, कोई एक पेन हो गया, प्लेयर्स के लिए एक लकी जर्सी हो जाएगी, कुछ कलर हो जाएगा, ये से कुछ एक्टिविटीज हो जाएंगी, ये नॉर्मल है, इसमें कुछ टेंशन नहीं। अगर ये ओसीडी की तरह हो जाए तो उसको कैसे मैनेज करें? जी, अगर ओसीडी की तरह हो रहा है मतलब ये आपके डे टू डे लाइफ में प्रॉब्लम लाएगा, डिस्ट्रेस, डिस्कम्फर्ट लाएगा। अगर ओसीडी हो रहा है तो इसका ट्रीटमेंट कराना पड़ेगा, इसको आप एक डॉक्टर के पास ले जाइए। ओसीडी का इलाज एक कॉम्बिनेशन होता है, कई बार दवाइयों की जरूरत पड़ती है जी। अगर मेडिसिन होगा तो आप वो मेक श्योर कर लीजिए कि आप स्पोर्ट्स फिजिशियन या स्पोर्ट्स साइकाइट्रिस्ट के पास जा रहे हैं जिनको डोपिंग रूल्स वगैरह के बारे में पता हो। काउंसलिंग का रोल होता है किस तरीके से वो बिहेवियर को बार बार रिपीट ना करें, कैसे अपने आप को कंट्रोल करना है, पीछे कैसे हटना है, साइड बाय साइड लाइफस्टाइल में दूसरे चेंजेस लाने पड़ते हैं, क्योंकि इतना जितना ज्यादा फ्री टाइम, खाली टाइम होता है वो ओसीडी ज्यादा होने लग जाता है, उसमें ज्यादा वी गेट इन्वॉल्व्ड एंड वो फिर और लाइफ को इफेक्ट करना पड़ता है। बट ओसीडी अगर आप सस्पेक्ट कर रहे हैं उसको प्लीज डॉक्टर के पास ले जाइए, ये खुद से बात करने से एज अ कोच, एज अ पेरेंट ठीक नहीं होती है कंडीशन, सो मेडिकल बीमारी की तरह मानिए। और एक बात मैम जी, और हम अपनी डिफीट को या हार को कैसे मैनेज करें, उसका एडवांटेज कैसे ले, मतलब किसी भी मैच में हम हार गए या हाँ, उससे कैसे हम उसको मैनेज करें, कैसे उससे उभर का है और उसका एडवांटेज हम कैसे ले? सो टू थिंग्स, पहला चीज है क्या मिस्टेक्स किए, नहीं लिखना है, नहीं सोचना है, क्या सीखे, क्या अच्छा किया और क्या सीखे, राइट, ये दो चीजें। सेकंड चीज, अपनी परफॉर्मेंस को अपने स्कोर से इवैल्यूएट नहीं करेंगे, मैं अपना बेस्ट खेल के भी अपने से बेटर प्लेयर से हार सकती हूँ, उसको मैं डिफीट नहीं मानूंगी, और मैं खराब खेल के भी एक जूनियर प्लेयर से जीत सकती हूँ, तो एफर्ट में क्या सीखा उसको सोचिए। और दूसरी चीज है, मैच के बाद चाहे आप हारे या जीते आपका बिहेवियर सेम होना चाहिए, एंड अगेन एज कोचेस, फैमिली भी, कई बार हम देखते हैं कि इफ अ प्लेयर लूजेस तो वो अकेले जाके बैठ जाता है, खाना नहीं खाता है, कोचेस और सपोर्ट टीम भी उतने अच्छे से उससे बात नहीं करती है, कभी गुस्सा हो जाती है, फैमिली भी थोड़ा दूर हो जाती है, राइट, एंड प्लेयर सोचता रहता है तो ये नेगेटिव बहुत ज्यादा बन जाता है। ऑन द अदर हैंड जब जीतते हैं तो सब लोग के साथ इन्वॉल्व होते हैं, खाना खाते हैं, कोच भी अच्छे से बात करता है, फैमिली भी अच्छे से बात करती है, टीम मेंबर्स के साथ घुल मिल के, तो ये डिफरेंस नहीं होना चाहिए। मैच खत्म, ओवर, न्यू स्टार्ट, तो बिहेवियर सबका मैच के बाद बिल्कुल भी रिजल्ट पे डिपेंड नहीं होना चाहिए, ताकि उसकी घबराहट कम हो जाएगी। और एक बात मैम, हम मैच के तुरंत बाद उसके एनालाइज करने बैठ जाते हैं, ऐसा होना चाहिए था, ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये करना चाहिए था, ऐसे कुछ हम तुरंत बाद एनालाइज कर देते, वो होना चाहिए उसको कुछ, मतलब
कुछ टाइम बाद उसको टेक्निकल एनालिसिस करना चाहिए, उसका क्या अपडेट होता है? कुछ टाइम बाद, बिकॉज उस टाइम पे इमोशंस बहुत हाई होते हैं, एंड जब इमोशंस हाई होते हैं तो इतना क्लियरली सोच नहीं पाते, तो उस टाइम रिलैक्स करिए, ब्रेक लीजिए, उस टाइम पोस्टमार्टम की जरूरत नहीं है, थोड़ा ब्रेक लीजिए। एंड एनालिसिस भी, अगर आप अच्छा खेले या खराब खेले, हारे या जीते, एनालिसिस सब सिचुएशन में होगा, क्योंकि अच्छा। जब अच्छा खेले हैं उसका भी तो एनालिसिस होना चाहिए, राइट? ऐसा ही नहीं कि सिर्फ गलती करें तो एनालिसिस करें जी, तो गलती को और अच्छाई को सेम वैल्यू देनी जी। जी मैम, थैंक यू। I think Miss Divya, they had plenty of doubts. Yes. That's really good to see. This is just a topic that people don't talk about, and there's so much, it affects everyone. I mean, true. I guess आपके parents ने भी join किया होगा कुछ athletes के, अगर उनके भी कुछ concerns हैं तो ma'am से पूछ लीजिए अभी। Good afternoon ma'am. जी कम कर जी मैम, मान लीजिए हमें मालूम है कि हमारे टीममेट्स में कोई ऐसा प्लेयर है जो डिप्रेशन में है, तो हम टीममेट्स या हमारे कोच उस प्लेयर की हेल्प कर सकते हैं डिप्रेशन में से बाहर आने के लिए, या ऐसा हम लोग एटमॉस्फेयर कैसे मतलब अपने आसपास बनाएं कि वो डिप्रेशन में बाहर आ जाए? जी बहुत अच्छा सवाल पूछा है, आई एम ग्लैड किसी ने ये बात करी है। हम इतना परफॉर्मेंस में रख जाते हैं कि अगेन वो ह्यूमन कॉम्पोनेंट को थोड़ा छोड़ देते हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि आपके आसपास कोई उदास है, डिप्रेशन में है, तो आप सबसे पहले उनसे बात करिए, राइट? अकेले में बात करिए, सबके सामने बात करने की जरूरत नहीं है। आप उनसे जाइए और आपने कहिए कि मैंने देखा है कुछ दिनों से कि तुम्हें कुछ बदलाव आ गया है, थोड़े उदास लग रहे हो, बॉडी लैंग्वेज में चेंज आया है, जितना बातचीत नहीं करते थे उतना नहीं कर रहे हो, मैं कंसर्न्ड हूँ, क्या तुम बताना चाहते हो, क्या चल रहा है मन में, क्या चल रहा है? और इस तरीके से सबसे पहले आप उसकी बात सुनिए, राइट? हर एक सिचुएशन में डॉक्टर की जरूरत नहीं है, हमारे पास इतने डॉक्टर है ही नहीं, मतलब हर खांसी जुकाम में डॉक्टर के पास तो नहीं जाता, घर के इलाज होते हैं। तो सबसे पहले पहला लेवल वो हो जाएगा, अगर आप उनसे बात करेंगे और वो उनको लगता है कि वो आपसे बात कर सकते हैं, तो वो खुल के बात करेंगे, अपने थॉट्स फीलिंग्स को शेयर करेंगे। रोने का मन करता है तो रोने दीजिए, ये मत बोलिए कि नहीं नहीं रो मत या सब ठीक हो जाएगा, बस सुनिए उनकी बात और उनको सपोर्ट करिए, राइट? सेकंड चीज है, जितना हद तक हो सके इस इंसान को ज्यादा अकेला मत छोड़िए, थोड़ा ज्यादा एफर्ट करिए, लंच पे जाने से पहले उसके रूम पे जाइए और बोलिए चलो चलते हैं लंच पे, राइट? फ्री टाइम में थोड़ा ज्यादा टाइम स्पेंड करिए, थोड़ा इन्वॉल्व रखने की कोशिश करिए। अगर इन चीजों से फर्क नहीं पड़ रहा है तो इसको सजेस्ट करिए कि किसी डॉक्टर से बात करें। तो अगर आपके कैंपस में कोई साइकोलॉजिस्ट है या कोई मेडिकल डॉक्टर है आपके टीम के, तो उनसे बात करिए, उनसे इंकरेज करिए कि हेल्प लें। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने कोई हेल्पलाइन भी निकाली है, और भी हेल्पलाइंस होती है, हमारी भी है, उस पर भी कॉल कर सकते हैं, पर आप डॉक्टर के पास ले जाइए। डिप्रेशन अगर एज अ बीमारी हो, उसके इलाज में कुछ केसेस में अगर सिवियर हो तो दवाइयों की ज़रूरत पड़ती है, अगर माइल्ड लेवल पे हो तो कभी कभी सिर्फ काउंसलिंग से काम हो जाता है, कभी दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। काउंसलिंग से उनके जो थॉट्स हैं उनको कैसे बदलना है, फीलिंग्स को कैसे बदलना है, पास्ट में क्या क्या एक्सपीरियंसेस हुए हैं जो उनकी लाइफ को इफेक्ट कर रहे हैं, फ्यूचर में अपने आप को कैसे मैनेज करना है, वो चीज़ें हम लोग एज एज फ्रेंड्स नहीं कर पाएंगे, राइट? बट सबसे बड़ी जो हमें लगता है कि हम उदास होते हैं तो हमें लगता है कोई हमें समझता नहीं है, कोई हमारे साथ नहीं है, तो वो एक तरीके का पहला फर्स्ट एड हो जाएगा जहाँ पे कि आप उनको वो सपोर्ट फील करा पाएंगे। सो उनको आपसे बस ये लगना चाहिए कि आप हैं उनके साथ, आप उनको सपोर्ट करते हैं, और फिर उनको इंकरेज करिए कि वो डॉक्टर से या काउंसलर से बात करें, और उनसे आप चेक इन करते रहिए, और ये सब करेंगे तो बिल्कुल हो जाएगा, और ये करेंगे तो आपके दोस्त भी, टीम मेंबर भी कंफर्टेबल होंगे हेल्प लेने में, क्योंकि उनको ये हिचकिचाहट नहीं होगी कि किसी को पता चल गया, मेरे टीम मेंबर को पता चल गया, कोच को पता चल गया तो क्या होगा, लोग कैसे ट्रीट करेंगे। तो एकदम उसको नॉर्मली मेंटेन रखिए, अगेन जिस तरह से आप फिजिकल इलनेस में करते, और बहुत हेल्प कर पाएंगे इससे आप। थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू।
हेलो आफ्टरनून मैम. जी गुड आफ्टरनून मैम. एक्चुअली मैं आर्चरी प्लेयर हूँ मैम. कुछ दिनों से मेरे साथ ऐसा हो रहा है मैम, जैसे मैं प्रैक्टिस के लिए जाता हूँ तो मैं ज्यादा समय फोकस नहीं कर पा रहा अपनी प्रैक्टिस पे. सो व्हाट आई डू? सो आपको एक चीज ये देखनी है कि कोई चेंज आया है, पहले ज्यादा फोकस कर पा रहे थे और अब नहीं फोकस कर पा रहे, या शुरू से ही फोकस में प्रॉब्लम आ रही है? अगर शुरू वन वीक से हो रहा है मैम. जी वन वीक से हो रहा है तो फिर आपको अगेन ये देखना पड़ेगा कि गेम के अलावा और क्या चीजें हैं जो आपको शायद परेशान कर रही है. अगर आपका फोकस गेम पे नहीं है तो आपका माइंड जा कहाँ पे रहा है, किस तरीके के विचार हैं जो बार बार आपके माइंड में आ रहे हैं, और उस चीज को आप एड्रेस करने की कोशिश करिए. अगर किसी चीज से आप ज्यादा टेंशन में हैं, फ्यूचर को लेके, हेल्थ को लेके, फैमिली को लेके, कुछ भी हो सकता है, पर आप किसी से बात करिए अपने फ्रेंड्स वगैरह से, ताकि आप ये खुल के समझ पाए कि आपको बॉदर क्या चीज कर रही है. क्योंकि एक हफ्ते से सडन फोकस में चेंज होना मुश्किल है. ये कि टेक्निक से रिलेटेड होगा या आपको फोकस करना आता नहीं है इसलिए हो रहा होगा, ये चीजें डाउटफुल है. तो थोड़ा सा रिफ्लेक्ट करिए कि और क्या चीजें आपको परेशान कर रही हैं और उन चीजों को एड्रेस करने की कोशिश करिए. जी थैंक यू. हेलो मैम, गुड आफ्टरनून. जी गुड आफ्टरनून मैम. मैं एक फिजियो हूँ और जनरली हम फेस करते हैं कुछ एक्यूट कंडीशन में भी बच्चा बोलता है कि हाँ मुझे पेन है, लेकिन कभी कभी क्रॉनिक होता है तो वहां पर कोई भी मसल वीकनेस भी नहीं होता, बच्चे का स्ट्रेंथ भी अच्छा होता है, फिर भी कोई एक्यूट सिम्टम्स भी नहीं होता, बच्चा पेन फील करता है. तो उस तरह का साइकोलॉजिकल पेन को कम करने के लिए कोई क्यूज या कोई आपका सजेशन? जी आई थिंक आपने बहुत अच्छा पॉइंट रेज किया. एंड आई थिंक एथलीट्स को ये जानना जरूरी है कि पेन सिर्फ फिजिकल इंजरी से नहीं होता, कभी कभी साइकोलॉजी से भी, माइंड से भी पेन हो जाता है. अपने सर दर्द वगैरह में काफी नोटिस किया होगा. तो एक तो पेन होता है जो बॉडी में कुछ इंजरी है, स्ट्रेन है जिसके कारण है, लेकिन हम उसके बारे में क्या सोचते हैं, कितना सोचते हैं, उससे वो पेन को भी इफेक्ट होता है. वो पेन बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है. तो सबसे पहले ये चीज है कि आप पेन पे बहुत ज्यादा ध्यान मत दीजिए. जितना अगर आपको पेन हो रहा है और आप उसके बारे में जितना ज्यादा सोचेंगे उतना वो पेन का एक्सपीरियंस बढ़ेगा. इंस्टेड अपने माइंड को दूसरी चीजों में उस टाइम पे फोकस करने की कोशिश करिए. जितना माइंड उससे डिस्ट्रैक्टेड रखेंगे उतना बेटर होगा. सेकेंड चीज, अगर उस टाइम पे आप कुछ रिलैक्सेशन टेक्निक्स भी यूज कर सकते हैं. कभी कभी क्या होता है कि पेन के कारण हम टेंशन में होते हैं या परेशान होते हैं तो हमारी बाकी की मसल्स भी टाइट हो जाती है, राइट? तो बहुत लोग अपने शोल्डर्स ऐसे रखते हैं, जॉस को टाइट करके रखते हैं, तो पूरे शरीर में टेंशन हो जाती है. तो अगर आप कुछ रिलैक्सेशन ट्रेनिंग करेंगे, डीप ब्रीदिंग, मसल्स को ढीला छोड़ना, वो रिलैक्सेशन फील करना, वो करेंगे तो उससे भी पेन का एक्सपीरियंस थोड़ा सा कम हो जाता है. एंड थर्डली, अगर कोई चीज आपको परेशान कर रही है इमोशनली तो उसके बारे में एकदम खुल के बात करिए. क्योंकि कभी कभी हमारे इमोशंस भी इतने ज्यादा हम उनको दबा देते हैं कि उससे हमारी बॉडी में अलग अलग सिम्टम्स पेन की तरह आने लग जाते हैं. तो इन तीन चीजों को हमें करना है, इससे इस तरीके से आपकी साइकोलॉजिकल पेन मैनेजमेंट होती है. एक और चीज है, कोशिश करिए, माइंडफुलनेस भी होती है, माइंडफुलनेस ट्रेनिंग होती है कि पेन से भागने की कोशिश ना करें. पेन का भी हमारी लाइफ में क्या मतलब होता है, कैसे हम उसको टॉलरेट कर सकते हैं, उस डिस्कम्फर्ट को बर्दाश्त कर सके, उस पर भी थोड़ा काम किया जा सकता है. Hey ma'am, can you hear me? Yes, yes. Hi ma'am, I also happen to be a sports psychologist, a novice one. Thank you so much for such an outstanding session. You know, there's a lot of really, really good information. So my question is, I also happen to be in the badminton arena. I'm also a coach. One of the things that I face from a fraternity of psychologists is, you know, in an industry where it's quite result oriented, you know, coaches and the players and parents are all looking for
how people perform and what's the outcome, right? Instead of how, as you said, how much effort they put in. So quite often we see this, you know, players are labeled as mentally weak or mentally strong, this, you know, simplified notions of mental strength. And coaches are quite not often aware of the sophistication of psychology as a science. And even from sports psychologists, what they expect is to do some magic and all of a sudden they'll be transformed. And then this is some sort of motivation and mental power in all this constructed notions of stuff. So could you emphasize a little on the importance for coaches as well to gain knowledge of some the nature of psychological training and counseling, and to have sessions with sports psychologists like the athletes? Because I believe just like the athletes, it's more often than not it's the coaches and parents who need as much awareness. You know, people do not understand the personality traits and individual differences, and quite often sort of sideline or you know, and agreeable athletes are at cost, I believe. Thank you so much. I sort of took it a bit lengthy. Sorry. Thank you. I think first of all, by due regards to all the coaches jo ki yahan pe hain, aap log jitna impact logon ki life pe laate hain, few others do. And we also have to understand this from before, that till a few years back, there weren't sports psychologists, not at all in India, and even outside, very few. So the coach was everything. The coach had to make sure they handle the injuries. The coach had to talk, mentor, train mental skills training also. So coaches over the years have looked after all aspects. And so the experience that is there is incomparable, right? And we need to respect that. At the same time, yes, sports psychology, more understanding of mental health is coming in. And again, world over, mental health related stigma is very, very high. It's not just India specific, it's across the world. You look at any country, even the so-called developed countries, people don't reach out for help there also because it's because of the stigma, right? So the perceptions of mental health, of psychology, are undergoing a transition. So it'll take its time. So when Abhinav Bindra talks to Deepika Padukone 2 days back, I'm sure aap sabne suna hoga, it would make an impact. The more people talk about it, it makes an impact. And so that's what, as a psychologist, we also do. We just talk. And, you know, mare boss kehte hain ki there's a mountain जो आपको क्रॉस करना है और आपके पास एक चिजल है, तो आप बस करते जाओ. यू जस्ट कीप डूइंग योर वर्क, यू जस्ट कीप क्रिएटिंग अवेयरनेस, यू डू वट एवर यू कैन, एंड दैट्स द ओनली थिंग दैट मैटर्स. एंड यस, इफ यू लुकिंग एट मेंटल ट्रेनिंग, इफ यू लुकिंग एट, आई थिंक ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ ट्रेनिंग नीड टू बी इंटीग्रेटेड, राइट? विद यस, ऑफकोर्स द कोच एंड द एथलीट इन द सेंटर, बट फिजियो, न्यूट्रिशन, साइकोलॉजिस्ट, ऑल एस्पेक्ट्स नीड टू कम टूगेदर. वी कांट वर्क सेपरेटली इन साइलोज की इसके साथ क्या चल रहा है दूसरे को नहीं पता. इट हैज टू बी अ टीम, एवरीवन नीड्स टू बी इन्वॉल्व, एंड दैट्स व्हेन वी विल क्रिएट द मोस्ट सॉलिड हेल्दी इकोसिस्टम फॉर द एथलीट. थैंक यू सो मच मैम. कैन आई आस्क वन मोर क्वेश्चन, इफ दैट्स फाइन? श्योर, इफ वी हैव टाइम. यस श्योर. डू यू सजेस्ट एनी अल्टरनेटिव्स फॉर इमेजरी और विजुलाइजेशंस फॉर पीपल हु आर एक्सट्रीमली लो इन ओपननेस टू एक्सपीरियंस और सजेस्टेबिलिटी? So these days, more than visualization, video recordings are known to be more effective because they are more controlled. So people are actually moving away from visualizing to video-based observation. And I think openness to experience can just come with a lot of things. I don't even think it needs to be only sports related. It can be trying different food. You know, I'm someone who har baar same restaurant mein jaake same khana khate hain. But aap dusri jagah jayein, try different things, try new experiences. You get a chance to travel as well. Don't be closed-minded. Try, experiment things, learn from experiences. So yes, you can look sports-specific also, and you can look at other aspects of life also. And both will connect with each other, and both will impact one another. Thank you, ma'am. Thank you so much. Hello, ma'am.
Hello. Yes, Mr. Gopal, do we have time for more questions or? I think we have to close this because we have one more session lined up. So I've already shared your, you know, how to, if anyone wants to contact you, they can directly contact you. So if you want, you can share your number as well with all the athletes in the chat book. Ji, I'll do that. You want. So किसी participant को अगर मैडम से contact करना है तो मैडम अपने number share कर रही हैं, आप directly उनसे contact कर सकते हैं, जो भी आपकी queries हैं वो मैडम resolve कर देंगे, right विद्या मैम? जी. एक बार number अपना share कर दीजिए, so that participant उसे note down कर लें. मैं अपनी social media contacts के साथ ही message डाल के अगला वाला. But it's wonderful to see so many questions, so many sorry, made a mistake there. I'll just put it. Ms. Divya, on the behalf of Sports Authority of India, I thank you so much for this wonderful session. And I'm sure psychology is one branch. If you spend more time on the screen, I'm sure a lot of people will start opening up about their issues. It's really good to see people coming up with different type of questions. And we shall continue to organize such productive sessions with you also and others as well. And then we can keep taking their reviews and questions from time to time. Absolutely. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you, everyone. Thank you, Gopal. Thank you, madam. Thank you, Divya. Find up the session, ma'am, and share your contact, like Gopal has already said, with the athletes, and then we can have one-to-one session if anybody requires. Look, happy thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you so much, ma'am, for thank you, athletes, for this, for your time. Now we are closing this session. Goodbye and take care.